you across the screen, Arun sir, Sunita ma'am, Reena ma'am, Parmeshwar sir, Usha ma'am, Nikita ma'am. And there we go with our cameras on. Let me see how many people are willing to come out of their current situation. कितने लोग अपने current situation से बाहर निकलना चाहते हैं? Camera के पीछे छुप के मत बैठिए, camera on कर लीजिए, तब तो मजा आएगा. New Year's में हम क्या resolution लेने वाले हैं? What are the resolutions we are going to take in the New Year's? डर लग रहा है क्या? Are you scared of the resolutions, whether you'll be able to keep it up to that or not? Harshada sir or ma'am, I don't know really. So please log out and log in again if you can't hear me, because the rest of the participants are over here can hear me. It would be nice if I can see a few more cameras on. 72 participants hai usme. Mostly logon ka camera on nahi hai. Razia ma'am, Rajiv sir, camera on kariye please. It's an honest request. We want to see the people world over who have joined us, taken out their time to listen to the webinar. Ki aap apne current problems se, particular issues, fatafat quickly write down. क्या प्रॉब्लम है आपका? क्या दुखता है सुबह से? नी पेन है, बैक पेन है, नींद नहीं आती है? व्हाट आर द प्रॉब्लम्स? प्लीज राइट डाउन इन द चैट बॉक्स अलोंग विथ योर नेम एंड नंबर सो दैट वी कैन गेट बैक टू यू. नी पेन, बैक पेन, एंड देयर एवरीबॉडी इज गशिंग इन विद द पेन्स एंड एक्स दैट वन इज सफरिंग फ्रॉम. तो पेन तो आपने लिख डाला, अब करना क्या पड़ेगा इसके बारे में कितने लोग जानना चाहते हैं? अभी भी कैमरा बंद है काफी लोगों का. सो आई वुड अगेन रिक्वेस्ट प्रिया मैम, राजिया मैम, अन्नपूर्णा मैम, कैमरास ऑन कर लीजिए प्लीज, सो दैट वी कैन मेक इट अ लिटिल मोर इंटरेक्टिव एंड इंटरेस्टिंग. सो इफ आई हैव योर परमिशन, आई वुड लाइक टू शेयर द स्क्रीन सो दैट यू गेट टू नो मोर अबाउट अष्टांग चिकित्सा, the much awaited webinar in the year end 29th, and we are just 3-2 days away from the New Year's. Yes or no? And everybody super excited to get well, come out of their current problems. New Year resolutions lena hai to fatafat hum dekhte hain ki hum kya kar sakte hain to come out of our current problems. Thank you so much. Just give me 2 minutes before I share the screen. Okay, can everybody see the screen? Yes or no? Yes. Thumbs up. Okay, so Ashtang Chikitsa online therapy for neuromusculoskeletal problems. Jaise ki kafi logon ne ginaya ki unko knee pain hai, back pain hai, किसी को सर्वाइकल इश्यूज है. सो ऑल कम्स अंडर मस्कुलोस्केलेटल ऑल न्यूरो हेल्थ इश्यूज. नमस्ते, आई वेलकम यू ऑल टू द अष्टांग चिकित्सा वेबिनार. माय नेम इज रचना बोथरा एंड आई विल बी योर होस्ट फॉर टुडेज वेबिनार. आई एम अ पार्ट ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन कॉल्ड अबीसा हीलिंग एंड फिटनेस प्राइवेट लिमिटेड. In today's webinar, we will present to you a unique therapy for curing musculoskeletal problems that you or someone in your family may be facing and have not yet found any kind of relief despite spending a good amount of money on various treatments. So Ashtang Chikitsa can also be used as a preventive method so that your internal organs are functioning at their optimum levels. Now I'd like to introduce you all to Swami Raj Vibhuji, a rare Kumbhak yogi.
Swami Raj Vibhuji has been transforming lives of thousands of people who have not found any relief even after years of allopathic treatment. Not only in India, but Europe and the US as well. He has taken people out of chronic diseases like thyroid, heart, diabetes, and even life-threatening diseases like cancer. जिसका हम सभी लोग जानते हैं कि आज तक कोई भी इलाज नहीं है. At Avisa Healing and Fitness, we are reviving Ashtang Chikitsa. So where we are addressing the structural issues of a human body. So what do we mean when we say the structure of the human body? The musculoskeletal system is one of them. How the structure of the human body function in its best possible way, that's our purpose at Avisa Healing and Fitness. So profound way of addressing the aspects of a human body. So who is this webinar for? This webinar is for people who are tired of temporary treatments and are looking for a natural and permanent solution. And people who want to take charge of their health in their own hands and are willing to work on themselves to come out of their health problems. So reversing neuromusculoskeletal problems with Ashtang Chikitsa, freedom from pain and medicine. So Swamiji will talk about the Asht Sharir. Kya hota hai ye 8 Sharir or softwares that is embedded in our body. So you will get to know about the details of this Sharir and how exactly this enables us to function well in the video recording of Swamiji. So what are the 8 Sharir? Srishti Sharir, Garbha Sharir, Dosha Sharir, Marma Sharir, Pramana Sharir, Sankhya Sharir, Prakriti and the Vikriti Sharir. So Ashtang Chikitsa can heal. Of course, the list goes on and on. Kyunki har din koi na koi nayi bimari. And the young adults is the knee pain, lower back pain, hip issues, pain in the leg, drop foot, spine related issues, slip disc, disc bulge, weak spine, spondylitis, frozen shoulder, drooping shoulder. Tennis elbow, rheumatoid arthritis, osteoarthritis, osteoporosis, dislocation, neuropathy, or the nerve issue. So let's hear from Swami Raj Vibhuji. Unhe kya batana hai hame, taki hum apne current situation se bahar nikal paye to enjoy our lives. Thank you so much for listening to me patiently. I will just tell you how we are going to proceed in the webinar. After this, you will be seeing the hearing to the live video recording of Swamiji. Uske baad, we will be inviting somebody live who is going to share about their journey of Ashtang Chikitsa. Of course, we will be sharing the program details after that. And last but not the least, Swamiji himself will be joining us live. So, fatafat se apne problems likh daliye aur contact numbers likh daliye taki we can get back to you. And I myself will be reading out all your problems so that it gets answered. Of course, we will try our level best, but due to limited time, we might not be able to answer a few questions. We'll take them up later. Thank you so much. Sit back and relax, so that you can hear what exactly Swamiji wants to say, so that you can come out of your current health condition. Thank you so much. So let's start. Neuromusculoskeletal problem. We are talking about neuromusculoskeletal problem. आपके शरीर में हड्डियों का, मांसपेशियों का और नसों का जो गठजोड़ होता है, they actually create every movement in your body. आपके शरीर में वही movement create करना है.
So I'll take one example and let's go ahead understanding why problem happens and what is the solution. मैं एक एग्जांपल से शुरू करूंगा और उसको लेके हम समझेंगे. सो सपोज व्हाट इज द मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. सबसे कॉमन प्रॉब्लम क्या है आज के समय? नी पेन. लेट्स टेक नी पेन एज एन एग्जांपल एंड अंडरस्टैंड व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट. हम बात क्या कर रहे हैं उसके बारे में नी पेन से स्टार्ट करते हैं, राइट. सो सम पर्सन हु गॉट एन इंजरी इन वन ऑफ द नीज विल गेट अ नी प्रॉब्लम इन दैट लेग, है कि नहीं. अगर एक नी इंजरी किसी का हो जाता है तो वो उस घुटने में उसको परेशानी होगी. और अ स्पोर्ट्स पर्सन हु हैज समहाउ डैमेज्ड वन नी, एक अगर घुटने को किसी तरीके से एक स्पोर्ट्स के पर्सन ने, एक बंदे ने अगर डैमेज कर दिया है तो वहां पे प्रॉब्लम आएगी. बट दैट इज लोकलाइज्ड प्रॉब्लम. डज एवरीबडी हैज डैमेज देयर नीज, क्या सभी ने अपना नी डैमेज कर दिया? नो. People are getting into, still getting into problem. Then, when you go to the doctor with your knee problem, जब आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं अपने घुटने की प्रॉब्लम लेके, and the most common thing that you hear is degeneration in the joint. जो सबसे कॉमन चीज है, जो सबसे पहले डॉक्टर बोलता है वो तो आपके घुटने घिस गए हैं, isn't it? Degeneration. So, the next thing can be degeneration. यानी कि आपके नी घुटने में जो कार्टिलेज था वो बन नहीं रहा, वो घिस रहा है, वो प्रॉपरली बन नहीं रहा. उसको बनना भी चाहिए था, रीजनरेशन भी होना चाहिए. रीजनरेशन इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दिस ह्यूमन सिस्टम, बट रीजनरेशन इज नॉट हैपनिंग प्रॉपरली, डीजनरेशन इज हैपनिंग. दूसरा कारण हो गया, नाउ सम पर्सन गोज टू अ डॉक्टर विथ अ सोलोन नी, इन्फ्लेमेशन इन द नी, लालीपना है उसके घुटने में, इन्फ्लेमेशन है, सूजन है. द डॉक्टर विल स्टिल से देर इज अ लोकलाइज प्रॉब्लम एट द नी. वो कहेगा एक्सरे करा लो, वो कहेगा जाके स्कैन करा लो, सीटी स्कैन करा लो, एंड ही वुड ट्राई टू सी द प्रॉब्लम देर इटसेल्फ. वहीं पे वो प्रॉब्लम ढूंढने की कोशिश करेगा और सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेगा. बट डू यू नो वाई इन्फ्लेमेशन हैपन इन योर बॉडी? वाई इन्फ्लेमेशन क्यों होता है, सूजन क्यों आ जाती है आपके जोड़ों पर? शायद आपका लिवर ठीक नहीं है. इफ योर लिवर गेट्स इंपैक्टेड देर विल बी इन्फ्लेमेशन इन द बॉडी. इफ योर डाइजेशन इज नॉट प्रॉपर देर विल बी इन्फ्लेमेशन इन द बॉडी. थर्ड थिंग, इफ देर इज एन इंक्रीज्ड यूरिक एसिड इन योर बॉडी, योर किडनी इज नॉट फंक्शनिंग प्रॉपरली, देन ऑल्सो देर विल बी इन्फ्लेमेशन. सो क्या इसका रीजन ढूंढा गया आपके लिए, व्हाई दिस इन्फ्लेमेशन इज हैपनिंग? नो. सो even if you go for a liver test, liver will not show any sign of damage till it gets damaged to 95%. 95% jab tak liver ka damage nahi hoga tab tak liver ke test mein kuch bhi nahi aane wala. So your problem will remain undiagnosed. Usually these diagnoses are not done. To inflammation kyon hai yahan pe, aapke joint mein problem kyon? Because there is a liver problem, because there is a kidney problem, because there is an issue with digestion. Now Rachana ji said after menopause osteoporosis, osteoarthritis is very common. Yes, what does it mean also? Aapka ghutna ke dard ka reason kya ho sakta hai? Hormone imbalance, isn't it? Another reason is hormone imbalance. Hormone imbalance hoga tab bhi aapke ghutne mein dard aayega, kamar mein dard aayega, lower back pain and your knee pain can happen. So what are you doing to balance your hormones? There is no way. Koi tarika nahi hai. Now if the osteoporosis has happened, haddiyan agar brittle ho gayi, kamzor ho gayi hain, porous ho gayi hain, bahut jaldi tootne ki aashanka rehti hai iske andar. If they have become brittle by calcium, how many people have come out of osteoporosis by taking calcium? Not even a single example. Ek bhi example nahi hai. Rather, do you know if you take long-term calcium, the chances of breast cancer will increase by 200%. So I'm just trying to tell you, don't see problem as a localized deficiency or disalignment or some kind of a breakdown at a localized position.
The discrepancy at a localized position is not the only way to look at a problem. It can happen due to many reasons. So what we are talking about is there are 8 major factors, 8 karan hain, because of which one problem happens, jiski wajah se ek problem aati hai. So if you really want to come out of problem, then you will have to work upon these 8 factors. 8 karano pe kaam karna padega. This is Ashtang Chikitsa. Now, in the last 50 years, pichle 50 saal, 100 saal tak ka aap le ja sakte hain. There is example for that. Nobody has come out of their issues. Ghutne aaj tak kisi ke theek nahi hua na. Nobody has come out of their knee problem. Zyada se zyada, to the extreme, what the doctor will say, do a knee replacement. Apne ghutne badalwa lijiye. So what does it mean? It cannot be treated. According to the modern treatment, it cannot be treated. Ye theek ho hi nahi sakta. So I would tell you to remember your grandfather, grandmother. Apne dada, dadi, nana, nani ko yaad karein zara. Kya unko itni age mein problem thi? Did they have problem at this age? No. So why deterioration or the problem was not happening at that time? To this scale. Is scale mein us samay problem ho hi nahi rahi thi. Aaj kyun ho rahi hai? Because the system has gone weak and we are not doing anything on this human body to strengthen it. Isko mazboot karne ke liye, strong karne ke liye, hum koi kaam nahi kar. So let's start. Ashtang Chikitsa. The first thing, when I'm talking about sharira, the word sharira means body and mind both. Jab main aapko bolunga sharira, iska matlab body as well as mind. Because in Kumbhak Paddhati, in Kumbhak Kalachar or Ayurved Kalachar, in Yoga Kalachar, there is nothing called as mind separately. It's always Sharira. Both body and mind complex is called as Sharira. Main ek example doon aapko. Let's take example. Open your mouth and try to think. Apna muh kholiye aur sochne ki koshish kijiye. Open your mouth and try to think. Oh, it becomes difficult. 50 kitabein padh lijiye, dimag ko rokne ka koi tarika nahi milega. And just a little bit, if you know how it works, ye kaam kaise karta hai, agar ye aapko malum chal gaya, to ekdam se pakad lete hain. You just catch it then and there. To muh khol ke aap soch nahi pa rahe. So is your action and your mind different? Is your body and mind different? No, it is not different. Ye alag nahi. So your body and mind complex constantly strives to live. Ye aapka sharir hamesha ek jaddojahd mein rehta hai zinda rehne ke. Haan ya na? So there is something called as prakriti, new cellular formation. Naye naye cells or tissues aapke sharir mein bante hain. And there is another aspect called vikriti, lot of cells which has aged, they die. Bahut sare aise cells or tissues jo aapke sharir mein kaam nahi kar pa rahe theek se, wo khatam ho jate hain. After a certain time period, certain age, they wear off. This is wearing off is called as vikriti and production is called as prakriti. Right? Ye do cheez hamesha chal rahi hai. There has to be a balance of these two things, manufacturing and release. ये दो चीजें हमेशा बैलेंस में होना चाहिए. Now I'm giving you another example. We will take examples so that you understand what I'm saying. बहुत सारे example लेंगे समझने के लिए कि हम क्या बोल रहे हैं. ये these are things you know already, but you are not paying attention to your body. आप ये चीज जानते ही हैं, मगर वहाँ पे ध्यान नहीं जा रहा आपका. So when there is a polluted area, you enter a polluted area. एक बहुत ही प्रदूषित जगह पे आप जाते हैं. If you watch your breath, agar apni saanson ko zara dhyan de saanson pe, what happens more, inhalation or exhalation? Zara sochiye, please think about it, because your body is the primary responsibility. Kya karte hain aap? Zyada inhale karte hain, zyada exhale karte hain? Zyada saans lete hain, chhodte hain? Zyada chhodte hain aap. Lena nahi chahte ho. Your body doesn't want to. Agar dhuaan kahin bhara hai, to aap dekhenge aapki saans ruk jati hai. You don't take in, you try to exhale more. If you get tired, agar aap thak jate hain, what is tiredness?
Thakna kya hua? Lot of toxins in the body, isn't it? What do? You do long exhalation. This is what you do. You do long exhalation, less inhalation. Now, for holidays, if you go to a hill station, agar holiday ke liye aap hill station mein gaye, what happens more, inhalation or exhalation? If you observe, you inhale more. जब भी आपके शरीर में सही सिचुएशन मिलती है, there is a right situation, your body wants to manufacture more, it inhales more. When there is a bad situation, your body wants to throw out more, आपका शरीर चीजें बाहर निकालना चाहता है, more exhalation. So how is your environment, nearby environment? आपने आसपास के वातावरण का क्या हाल किया? आपने नहीं, मैं तो कहूंगा सभी ह्यूमैनिटी, आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट ह्यूमैनिटी, आई एम जस्ट सेइंग इट इन दैट वे, हमने क्या किया वातावरण का, खराब कर दिया. डू यू थिंक योर बॉडी वांट्स टू इनहेल मोर और एक्सहेल मोर? इट वांट्स टू इनहेल लेस एंड एक्सहेल मोर. सो इज कंस्ट्रक्शन हैपनिंग मोर और डिस्ट्रक्शन हैपनिंग मोर? लॉट ऑफ डिस्ट्रक्शन, नो कंस्ट्रक्शन. सो आपके घुटने घिसेंगे कि नहीं घिसेंगे? बन तो रहे नहीं, आपने सिचुएशन नहीं छोड़ी. व्हाट काइंड ऑफ फूड यू आर ईटिंग? भोजन कैसा करना चाह रहे हैं? जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड, इज इट? योर बॉडी डजंट वांट टू टेक इट, लेना नहीं चाहता, कभी कभी उल्टी कर देता है, बाहर निकाल देता है. योर बॉडी प्यूक्स इट आउट ऑल्सो समटाइम्स, वो बाहर निकालना चाहता, इट डजंट वांट टू टेक इन. सो रीजनरेशन विल हैपन मोर और डी जनरेशन विल हैपन मोर? डी जनरेशन विल हैपन मोर एंड कोरिलेटेड विद द सिचुएशन. इसीलिए आपके जॉइंट्स घिस रहे हैं, उनमें दर्द आ रहा है, रीजनरेशन नहीं हो रहा, नई चीजें नहीं बन रही, घिसे जा रहे हैं. सो देयर इज एन इम्बैलेंस ऑफ प्रकृति एंड विकृति. इसका बैलेंस होना चाहिए था, मगर ये बैलेंस नहीं हो पा रहा है. सो ये दो का अगर आप बैलेंस नहीं बनाएंगे, देयर इज नो चांस ऑफ रिकवरी. सो व्हाट आर यू डूइंग टू क्रिएट अ बैलेंस ऑफ दीज टू थिंग्स? You are not doing anything. तो अपना treatment करेंगे नहीं तो होगा कैसे? First of all, so this is the first thing that we need to get to, a balance of prakriti and vikriti, a balance of regeneration and degeneration, and there is a method to do it. इसका एक तरीका है करने का. अगर आप अपने आप को बचाना चाहते हैं, what do you do? Somebody is hitting you, कोई आपको मार रहा है, you feel damage ना, you think there will be a damage. What do you do? क्या करते हैं आप? सांस रोक के टाइट कर लेते हैं अपने आप को. यू होल्ड योर ब्रेथ एंड टेंस योर बॉडी, isn't it? Yes or no? आप जानते हैं इस बात को, ऐसा नहीं है. वॉट एवर आई एम सेइंग, यू नो इट ऑलरेडी. तो आप सांस रोक के बचाते हैं ना. अगर हॉरर मूवी देख रहे हैं, इफ यू आर वॉचिंग अ हॉरर मूवी, देर आर सर्टन सीन्स दैट यू डोंट वॉन्ट टू वॉच, देखना नहीं चाहते ना, हाथ रख लेते हैं आंखों पर. एक बच्चे को देखो, सी अ किड, द किड विल close the eyes. So you hold your senses also to protect yourself. अपने आप को बचाने के लिए अपनी दृष्टि को, कहीं पे खराब स्मेल आया तो आप रोक लेते हैं ना सांस. You hold your breath. If there is a bad sound, you close your ears. आप नहीं सुनना चाहते इसको. You hold your senses. So holding your breath, holding your senses is called as kumbhak. इसको नाम दे रहे हैं हम. So it is not just breath hold. It is the hold of senses also. आपकी पंच तन्मात्राएं जो है, शब्द स्पर्श रूप रस गंध, all the five senses. You hold the senses to protect yourself. So there is a way of creating more prakriti and balance out the vikriti. You can't stop vikriti. देखियो, देखिए, आप degeneration stop नहीं कर सकते. This is a natural process of life. You will age, but you must age gracefully. ठीक है, तो हाउ टू बैलेंस विकृति? देर इज अ मेथड टू बैलेंस विकृति. अष्टांग चिकित्सा विल गिव यू दैट मेथड टू एनहांस प्रकृति एंड बैलेंस द विकृति. सो देन नेक्स्ट थिंग, व्हेन देर इज अ रीजनरेशन, कोई नई चीज पैदा हो रही है, सो इट विल एक्सपैंड, इजंट इट? वो फैलेगा. एक शिशु इतना छोटा सा पैदा होता है, देर इज अ लिटिल इन्फेंट विच गेट्स बॉर्न एंड देन द इन्फेंट एक्सपैंड, इजंट इट? This expansion factor is called as samkhya. The real word for expansion is samkhya.
or proportionate expansion. This is called as proportionate expansion. सही तरीके से संतुलित विस्तार, इसको क्या कहेंगे? संतुलित विस्तार. सपोज योर वन हैंड बिकम्स लॉन्ग, द अदर हैंड रिमेन्स शॉर्ट. एक हाथ लंबा हो गया, एक हाथ छोटा रह गया. विल यू गेट जॉइंट प्रॉब्लम इन वन ऑफ द शोल्डर्स? आपको एक शोल्डर में जॉइंट प्रॉब्लम आएगी ना. सो इफ यू हैव वन लेग अ लिटिल लॉन्गर देन द अदर लेग, एक पांव ज्यादा लंबा है, दूसरा पांव थोड़ा छोटा है. She will get knee pain in one leg. आपके एक पाँव में knee pain होगा. You will get hip pain at one side of the hip. If your body is not aligned, the right side and the left side is not aligned. Neuro musculoskeletal problem. अगर आपकी एक muscles खिंच गए because of uneven expansion, skin ढीली हो जाती है ना. Skin becomes flabby when there is an uneven expansion. You get stretch marks, isn't it? You know what is stretch mark? You get stretch mark because there is an uneven expansion. Asantulit vistar agar hota hai, toh bhi aapki body mein problem aa sakti hai. At muscles, at joints. Aapki maspeshiyon mein problem aa sakti hai, maspeshiyan phat sakti hai, aapke joint mein problem aa sakti hai. है ना, वहां पे. सो डिसअलाइनमेंट, इफ यू सी एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम, मोस्ट ऑफ द पीपल डू नॉट इवन वॉक स्ट्रेट. द वे वी आर सिटिंग, द वे वी आर लिविंग आवर लाइफ, वी डोंट इवन सिट स्ट्रेट. कितने लोग सीधा बैठते हैं? यू ऑलवेज टेक अ बैक रेस्ट, इज़न्ट इट? सो देर इज ऑलवेज, देर विल बी, इफ यू डोंट यूज योर बॉडी प्रोपोर्शनेटली, देर विल बी डिसअलाइनमेंट. और आपकी जॉइंट प्रॉब्लम डिसअलाइनमेंट की वजह से भी हो सकती है. देयर आर थ्री बेसिक डिसअलाइनमेंट दैट हैपेंस इन द बॉडी. तीन बेसिक डिसअलाइनमेंट है. नाभि, योर नेवल कैन गेट डिसअलाइन, वी कॉल इट धरण. योर चेस्ट कैन गेट डिसअलाइन, आपकी छाती डिसअलाइन हो सकती है. दैट पार्ट इज कॉल्ड एज कौड़ी. एंड योर लेग्स कैन गेट डिसअलाइन, आपके जांघे डिसअलाइन हो सकती है. That is called as nale in the local terminology. Nabhi, kaudi, nale. Now, if your nabhi, if your navel get disaligned, you'll get into digestive issue, metabolic issue. Aajkal diabetes bahut ho raha na? Aajkal diabetes bahut ho raha. Do you know one of the reason of diabetes is disalignment of the navel? But nobody is correcting it. If you have asthma or allergies, respiratory disease, Corona is also a respiratory thing. People's respiratory capacity is going down because of the disalignment of Kaudi or the chest factor, and the disalignment of the thighs or the legs will get you into hip problem, knee problem, ankle problem, sciatica, those kind of things. So what are you doing to balance it? आप क्या कर रहे हैं इसको balance करने के लिए? तो एक काम करें, लेट्स सी हाउ डू वी बैलेंस. हम बैलेंस कैसे करते हैं देखें जरा. अपने दाएं हाथ को पकड़ लें, होल्ड योर राइट हैंड ओवर द टॉप एंड ट्राई टू पुल इट, खींचने की कोशिश करें. जस्ट पुल ऑन द लेफ्ट साइड, बाई तरफ खींचने की कोशिश करें. व्हेन यू पुल, व्हाट यू डू, ये जोर लगाने के लिए आप क्या करते हैं? यू होल्ड योर ब्रेथ, यस और नो? सांस रोकी आपने? इवन इफ यू हैव टू अलाइन योर सेल्फ, What is the basic key? वो कुंजी क्या है? वो चाबी क्या है? It is कुंभक. It is holding your breath. So if you use breath hold in a particular manner, you can align the whole body. That is what we teach in Ashtanga Chikitsa. How to align your body. And once your body is aligned, you'll feel very light. आपको हल्का महसूस होगा. You lose excess of weight. जो भी आपके शरीर में बचाने के लिए शरीर ने कुछ भी किया है, वो आपका ठीक हो जाएगा. सो संख्या शरीर, दिस इज द सेकंड फैक्टर. नाउ अगेन, इफ यू हैव टू अलाइन और संख्या, इफ यू हैव टू करेक्ट द संख्या, यू हैव टू यूज कुंभक. नाउ लेट्स गो, लेट्स गो टू द थर्ड पार्ट, प्रमाण. नाउ वन मोर थिंग इन संख्या, व्हाट आई वांट टू एक्चुअली टेल यू, दैट देयर इज अ वे ऑफ डूइंग अ मूवमेंट एंड होल्डिंग द ब्रेथ.
अगर आपको तरीका पता है ना, हाउ टू अलाइन, हाउ यू वॉन्ट टू अलाइन योर नेवल, हाउ यू वॉन्ट टू अलाइन, हाउ यू कैन अलाइन योर चेस्ट, अगर ये तरीका पता है ना, देन ओनली यू विल बी एबल टू अलाइन. सो इट नीड्स अ लिटिल कमिटमेंट, एक थोड़ा कमिटेड एटमोसफेयर चाहिए होता है उसके लिए. दैट इज वाई टीच इट, वी टीच इट इन द क्लास, हम क्लास में सिखाते. द फोर्थ एस्पेक्ट, प्रमाण शरीर, प्रकृति विकृति संख्या प्रमाण. चौथे पे आ गए हम, प्रमाण. प्रमाण मीन्स डेंसिटी, इसका मतलब होता है डेंसिटी, गुरुत्व, भार, डेंसिटी. इसी को धातु भी कहते हैं, वी कॉल इट धातु. देर आर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ टिश्यू इन योर बॉडी, इज़न्ट इट. आपके शरीर में अलग अलग तरीके के कोशिकाएं हैं. लाइक बोन इज वेरी मच डेंस, हड्डी जो है वो बहुत भारी होती है. योर मसल्स इज लेस डेंसर देन योर बोन, आपकी जो मांसपेशियां हैं वो उससे कम घनत्व है उसमें. और आपके फैट में, एडिपोज टिश्यू जिसे कहते हैं, योर फैट मसल, वो योर फैट टिश्यू और एडिपोज टिश्यू इज वेरी लाइट कंपेयर टू द मसल्स एंड बोन्स. जिनके शरीर में मसल ज्यादा होगा उनका वेट ज्यादा होता है. पीपल हु हैव डेंसर बोन्स एंड मसल्स, देयर वेट इज हाई इवन दो दे आर लीन, वो पतले होने के बाद भी उनका भार ज्यादा होता है. सो देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ टिश्यूज, देर आर, दिस इज कॉल्ड ए सप्त धातु. सेवन डिफरेंट डेंसिटी टिश्यू की है आपके शरीर में. देर आर सेवन डिफरेंट डेंसिटीज, टिश्यू ऑफ डिफरेंट डेंसिटीज. रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, these are seven densities. ये अलग अलग भार के टिश्यूज हैं. If the density becomes less, if you lose the density, your organ functioning will not happen properly. आपके अंदर जितने भी organs हैं, heart, liver, lungs, kidney, ये जितने भी organs हैं ना, इनको काम करने के लिए there is a density required. So we are losing on the density of our organ. Hamari organ weak ho rahi hai. What is diabetes? Your pancreas is not functioning properly. Your liver is not functioning properly. What is hypothyroidism? Your thyroid gland is not functioning properly. Hana? It has also a relation with liver. What is kidney disease? Your kidney is not functioning properly. Organ damage aajkal jyada hai. You will see more chronic disease are there. Hana? Organs are related disease. So, how do you correct your organ? Suppose there is a joint pain due to liver dysfunction. Liver ke karan aapke sharir mein joint pain, inflammation. So you will have to correct the liver. Aapko liver theek karna padega. Is there a medicine to correct liver? No. There is no medicine to rejuvenate your organ. Aaj tak koi dawai nahi bani hai. Aapke heart ko theek karne ke liye, aapke kidney ko theek karne ke liye, aapke liver ko theek karne ke liye, aapke pancreas ko theek karne ke liye, aapke lungs ko, there is no medicine. There cannot be a medicine. दवाई हो ही नहीं सकती है. So you will have to work internally. आपको अंदर काम करना पड़ेगा. अंदर आप काम कैसे कर सकते हैं? बाहर तो कर सकते. You can do exercise. You can do weight training, isn't it? But people into sports and weight training and exercise, they also get diabetes. They also get heart attack. 40 साल के जवान जो है वो bodybuilders, वो heart attack आ रहा है. Exercise cannot rejuvenate your organ. एक्सरसाइज से आपका हार्ट स्ट्रॉन्ग नहीं होने वाला. सो हाउ विल इट हैपन? ये होगा कैसे? शुड वी डू ए लिटिल एक्सपेरिमेंट? एक एक्सपेरिमेंट करें. नाउ कीप योर लेफ्ट पाम लाइक दिस, अपने बाएं हथेली को ऐसा रखें, दाएं मुट्ठी बांध ले दाएं हाथ से, मेक अ फिस्ट फ्रॉम द राइट हैंड, कीप योर लेफ्ट पाम लाइक दिस एंड ट्राई टू पुश योर लेफ्ट पाम वेरी हार्ड. जोर से धक्का दीजिए अपने बाएं हथेली को, पुश कीजिए, जोर से पुश कीजिए. हाउ डू यू क्रिएट दिस स्ट्रेंथ ऑफ पुशिंग? ये जो शक्ति आप क्रिएट कर रहे हैं, जो स्ट्रेंथ पैदा कर रहे हैं धक्का देने का, कैसे कर रहे हैं? यू आर होल्डिंग योर ब्रेथ, यू आर होल्डिंग योर ब्रेथ बिहाइंड. करके देखिए दोबारा, अगेन, डू इट अगेन, सी, पुश इट हार्ड, यू होल्ड योर ब्रेथ. सांस रोकते आप, बट सांस रोक के बाय होल्डिंग द ब्रेथ, वेयर आर यू क्रिएटिंग द ट्रिगर? वो ट्रिगर कहां, वो एफर्ट कहां क्रिएट कर रहे हैं? खैर यहां पर कर रहे हैं एफर्ट, बाहर कर रहे हैं, एक्सटर्नल एफर्ट डाल रहे हैं ना. यू आर मेकिंग एन एक्सटर्नल एफर्ट बाय होल्डिंग योर ब्रेथ, यू आर मेकिंग एन एक्सटर्नल एफर्ट. सो व्हेन यू लिफ्ट समथिंग, कोई भार आप उठाते हैं, सो हाउ डू यू लिफ्ट वेट? वेट कैसे लिफ्ट करते हैं? यू होल्ड योर ब्रेथ. यू कांट लिफ्ट वेट विदाउट होल्डिंग योर ब्रेथ. यू होल्ड योर ब्रेथ एंड यू, व्हेन यू लिफ्ट वेट विद द राइट हैंड, सपोज कीजिए आप दाएं हाथ से वेट उठा रहे हैं, द ट्रिगर गोज टू द राइट हैंड मसल्स, दाएं हाथ के मसल में ट्रिगर चला जाता है. And this becomes strong.
योर राइट हैंड मसल ग्रोज, ऐसा ही होता है ना, बॉडी बिल्डिंग ऐसे ही होता है ना, दिस इज व्हाट हाउ वेट ट्रेनिंग एंड बॉडी बिल्डिंग हैपेंस, इजंट इट? सो बाय होल्डिंग द ब्रेथ यू आर क्रिएटिंग एन एक्सटर्नल ट्रिगर. नाउ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस वेबिनार, यू होल्ड योर ब्रेथ एंड डू नॉट मूव योर बॉडी, व्हाट विल हैपन? आप सांस रोक लें, अपने शरीर को बिल्कुल ना हिलाएं, क्या होगा? व्हाट विल हैपन? यू आर नॉट क्रिएटिंग एन एक्सटर्नल ट्रिगर, अब बाहरी दिशा नहीं दे रहे, तो कहां जाएगा ये डायरेक्शन, कहां जाएगा? इंटरनली योर हार्ट रेट विल इंक्रीज, आपके हार्ट बीट से हो जाएगी ना, गर्मी लगने लग जाएगी शरीर, यू स्टार्ट स्वेटिंग आफ्टर सम टाइम, पसीना आ जाएगा. वेयर डिड द ट्रिगर गो? Inside. So by breath hold you can create an internal trigger. Can you direct it towards your heart, towards your liver, towards your kidney, towards your thyroid, towards the other organ and make it strong? Iske alawa koi chara nahi hai. Dekh lijiye. How you made one hand more stronger than the other? Ek haath kaise aapka zyada taakatwar ho gaya dusre se? Because you worked with that hand more, isn't it? Aapne us haath se zyada kaam kiya. And how did you work? Breath hold and direction. Breath hold and direction. That hand became strong. So if you do breath hold and direction inside, that organ will become strong. This is the only way. There is no other way. So how you can make rejuvenate your liver? How you can make your liver strong? How you can make your heart strong? By us creating a specific direction. This is Kumbhak therapy, which is a part of Ashtanga Chikitsa. So how do you correct the Pramana Sharira? Or the organ body by creating an internal trigger. ठीक है, तो और दूसरा तरीका, there is no medicine for that, कोई दवाई नहीं है उसके लिए, and there cannot be a medicine, उसको कोई दवाई बन नहीं सकती. So at this point of time, everybody's organ is getting weak. Not even people like you, for youngsters also, छोटे बच्चों के भी organ weak हो रहे हैं. इस वक्त ये जरूरी है कि अंदर अंदरूनी काम किया जाए. It is important to work inside. And rejuvenate your organ, make your organ strong. Now let's come to the other part, which is marma. Your organ, muscles, bones, they all work together, isn't it? Aapka heart, aapke muscles, your nervous system, muscles, bones, they all work together. If you take out heart, you will not be able to move. You will not be able to live. If you take out liver, you will not be able to live. So they all work together. So there are junctions. Aisi jagah hai jahan pe ki movement hoti hai. There are junctions. Muscle and nerve junction. Muscle and bone junction. Two bones and there is a junction. Aisa hi hai na? Do haddiyon ke beech mein ek jod hai. Organ, aapki aaton ke beech mein. Organs and the external body is connected. Ye sab judi hui hai kahin na kahin judi hui. ये जो जंक्शन पॉइंट है, दिस जंक्शन पॉइंट ऑफ द वेरियस ऑर्गन्स इज कॉल्ड एज मर्मा. इफ दिस जंक्शन पॉइंट इज ओके, लुब्रिकेटेड एंड फ्लेक्सिबल, यू कैन परफॉर्म बेटर. अगर ये जंक्शन पॉइंट ठीक से काम कर रहे हैं, ठीक से मूवमेंट कर रहे हैं, तो आपका शारीरिक मूवमेंट ठीक से होगा, योर ऑर्गन फंक्शन विल हैपन प्रॉपरली. सो दीज आर कॉल्ड मर्मर्स. सो मर्मा needs a constant rejuvenation. इनको constantly एक तरीके से movement देना पड़ता है. To keep it fine, we need to actually make them move in a particular way constantly. For example, I'm giving another example. If your marmas are not functioning properly, there are two kinds of circulatory movement in your body. आपके शरीर में दो तरीके का movement होता है, blood circulation and lymph circulation. ऐसे मान के चलिए, just think about it, there are tissues and cells, आपकी कोशिकाएं हैं, the waste product gets thrown out of their walls, वो अपने बाहर अपना waste छोड़ देते, and by movement of tissues and cells, these waste product comes to a certain place called joints or lymph node, अंग्रेजी में उनको lymph node कहते हैं. All your joints are lymph node. आप ऐसे कट करते हैं तो आवाज आती है ना? If you just tense the joints, there will be a sound. कट से आवाज आएगी ना?
क्या हुआ, गैसेस रिलीज हुई, देयर इज अ रिलीज ऑफ गैसेस एंड टॉक्सिन्स. सो इट ओनली हैपेंस थ्रू मूवमेंट. वो बिना मूवमेंट के नहीं होगा. ब्लड सर्कुलेशन कैन हैपन विदाउट मूवमेंट बिकॉज देयर इज अ पंपिंग ऑर्गन. एक हार्ट है जो ब्लड सर्कुलेशन करवा रहा है, लिम्फ का कोई सर्कुलेशन नहीं करवा रहा. इट विल ओनली हैपन बाय मूवमेंट ऑफ द बॉडी. सो इफ यू मूव द बॉडी इन अ पर्टिकुलर वे, दीज टॉक्सिन्स दे गो आउट ऑफ द बॉडी. देयर इज अ कॉन्स्टेंट रिजुवेनेशन ऑफ सेल्स. इंटरनल एनवायरमेंट साफ बनेगा आपका, तभी देयर विल बी प्रकृति, न्यू सेल्युलर फॉर्म, बेटर सेल्युलर फॉर्मेशन. अगर वो एनवायरमेंट ठीक नहीं होगा तो रॉन्ग सेल्युलर फॉर्मेशन कॉल्ड, एंड दिस इज कॉल्ड एज कैंसर. गलत सेल बनते हैं तो कैंसर कहते हैं ना उसी को. सो बिकॉज ऑफ एन इंटरनल एनवायरमेंट कैंसर हैपन्स बिकॉज ऑफ अ कैंसरस एनवायरमेंट. और उसके लिए इफ यू वॉन्ट टू कम आउट ऑफ दैट, देन विन्यास एंड मर्म विन्यास which actually works upon, there is a particular movement in a particular way with a particular kind of breathing. It's a part of Ashtanga Chikitsa. Now go a little further. Now everything is ready for functioning. Na? Tissues, organ, joint, marma, sab kuch tayyar ho gaya. Now you function, you live your life. You do movements, you do function. Kaam hota hai na? So function, there are three things which are attached to function. Teen cheeze hai function ke saath mein judi. Material, energy and movement. Function means three things: material, energy and dynamism. इसी को कहते हैं कफ पित्त वात. This you must have heard of. आजकल तो बहुत सारी यूनिवर्सिटी चलती है, WhatsApp university, Facebook university, YouTube university. So everybody is educated. You know at least you must have heard of this word called Vata Pitta Kapha. Most of the people do not know what it is. They try to make an idea. But material, energy and dynamism. Kapha Pitta Vata. Most of the problem is attributed to dynamism. Vata dosh zyadatar problem ke saath mein juda hua hai. So what is your joint problem? What is it called as? वात दोष. राइट, मूवमेंट को आप कंट्रोल कैसे करते हैं? वॉट इज वात? मूवमेंट. वात ऑल्सो क्रिएट्स पेन. सो मूवमेंट, हाउ डू यू कंट्रोल मूवमेंट? इफ यू वॉन्ट टू मूव योर हैंड, हाउ डू यू कंट्रोल द मूवमेंट? अगर आप ऐसे ऐसे तेजी से हाथ हिलाए, देखिए पीछे, अपने पीछे देखिए, हाउ डू यू कंट्रोल दिस मूवमेंट? बाय होल्डिंग योर ब्रेथ इन अ पर्टिकुलर मैनर. अपनी सांसों को एक तरीके से चलाते हैं इसके लिए, यस और नो? यू कंट्रोल योर मूवमेंट बाय होल्डिंग योर ब्रेथ. विदाउट होल्डिंग योर ब्रेथ यू कैन नॉट कंट्रोल योर मूवमेंट. सो वात दोष से बाहर आना है तो क्या करना पड़ेगा? इफ यू वॉन्ट टू कम आउट ऑफ वात दोष, वॉट यू नीड टू डू इज कंट्रोल योर मूवमेंट. कुंभक करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? देयर इज नो अदर वे. इफ यू अप्लाई जॉइंट पेन रिलीफ sprays or some gel, usse kya hoga? Temporary, you'll get a joint pain relief. Temporary, it's will temporary. Kya aapka ghutna theek ho jayega? No, it will not happen. So if you want to really have a control over the movement of your body, over your life, then you must practice kumbhak. Koi aur chara hai nahi. So dosha sharir ko, if you want to correct the dosha imbalances in your body, the most potent way is kumbhak. Other ways are also available, but they are less potent. There are medicines, all the herbs, Ayurvedic herbs, they do vata pitta kaph balance, but to a certain extent. Keval ek extent sa hi kar sakte hain. They can be a little help, but they cannot be cure, rejuvenation. If you do kumbhak for 3 years, you will become 10 years younger. This is called as rejuvenation. So, neuro problem, usually, kehte hain neuro problem. Somebody was talking about, so, what people were talking about? Spondylitis and what else? Neuro problem. Now, something called as
ड्रॉप फुट, न्यूरोपैथी, है ना, ये चीज आपने सुना होगा, यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ दीज थिंग्स. तो न्यूरोपैथी अपन सुना, यू डोंट हैव अ कंट्रोल, पार्किंसन अगेन अ न्यूरो प्रॉब्लम. देर इज न्यूरो डीजेनरेशन, डीजेनरेटिव डिजीज, विच द डॉक्टर विल से इट डजंट बिकम फाइन, इट डजंट, नो, देर इज नो सोल्यूशन फॉर दैट. There are sometimes autoimmune disorder of nervous origin, which for which there is no solution. Koi solution hai nahi. So I'll tell you some examples. Main aapko kuch example batata hun. So there was a person who was suffering from paralysis. A 64-65 year old professor of Delhi University or some associate Delhi University ka koi college hai usme. So he suffered a paralytic stroke and lost sensation in one part of the body. He started doing kumbhak. In 3 months time, he regained the sensation by almost 95% on that part. Now another example, there was a marathon, there is a marathon runner. She's a lady, a lady marathon runner. She started developing drop foot, uncontrolled legs. She couldn't control her legs. Suddenly, uska marathon sab band ho gaya. She was almost like stuck at one place. She started doing kumbhak. And after 4 to 5 months, she reported, I am preparing for next marathon. So there was a person who was suffering from myasthenia gravis, where the muscles are not in control. Aankhe padakti rehti hain, muscles hilte rehte hain. They are in always fluctuating mode. He started kumbhak, and in 3 months' time, he reported that it's gone maximum, like it's gone about 80 to 85% is gone. Another person who was not able to speak for more than 2-3 words, he was not able to speak. Uska voice box related issue. It is also a neuro origin. So he started kumbhak in 4 to 5 months time. He said, I can talk for long now. मैं काफी समय तक अब बोल सकता हूं जो पहले नहीं बोल सकता था. सो दीज आर एग्जांपल्स ऑफ पीपल हु हैव डन कुंभक एंड दे हैव कम आउट ऑफ देयर द प्रॉब्लम ऑफ न्यूरो ओरिजिन. आई एम टॉकिंग अबाउट प्रॉब्लम्स, यू आर टॉकिंग लाइक पार्किंसन, पैरालिसिस एंड न्यूरोपैथी. यू कैन एक्चुअली रिवाइव योर होल नर्वस सिस्टम, कैन रिवाइव. लेट्स गेट टू द सेकेंड लास्ट पार्ट और द सेवेंथ Sharira, it is called as Garbha Sharira. Garbha means a quality. The Sanskrit word Garbha means a quality of environment, an environmental quality. So Garbha fundamentally is called, and the quality can be created by something called as Samskara. Samskara is a way of creating quality. So Garbha means quality. Garbha quality or genetics are correlated. I'm talking genetics. When you say Garbha Sharira, it is your genetics. Your genetics is responsible for your personality, for the quality of your body, how much your body has potential, in what direction, in what vertical. It is your genetics. Isn't it? This is called as Garbha Sharira. The Garbha Sharira gives you the genetics. Can you correct your genetics? It has also some relation with what you call as karma. When we say samskara, it is called as related to what you have done. So your genetics is also what you have done. So can you correct your genetics? Yes, 99% of your genetics can be changed. Now the modern research says 99% of the total genetical quality is epigenetics, changeable genetics, variable genetics. You can actually change your genetics. So earlier theory of genetics cannot be changed is now burst, is now being bursted. So now you can change your genetics also. If the doctor says, oh, you have a problem because of your genetics, then tell the doctor, please change my genetics. Because modern research says genetics can be changed. But
they are thinking of stem cells, which is not the right way to approach genetics. I'm telling you, Kumbhak is a way to change genetics. When you do Kumbhak, you are actually applying epigenetic triggers inside the body, which will change your genetics. And that's why people into diabetes, they drop their medicine. People who have blood pressure issues, they don't need a medicine to control their blood pressure. Whatever genetics you say or what is being said in the world today can be changed. But you have to do certain things in a certain way. Only then it will happen. The last part is Srishti Sharira. Eighth Sharira is Srishti Sharira. Srishti means what? In which you are sunk. Like Srishti for a fish is the sea. Ek machli ke liye samudra Srishti hai. So the water around her is Srishti for her. So for human being, the cosmos, ye Brahmand is Srishti. So it applies a lot of forces. Nah? What is environment? What is universe? Lot of forces acting. Nah? You walk on earth in the force, which is called as gravity. Gravity pulls you down constantly. Within this gravity, you walk. So you make an effort against gravity and then you walk. There is a very high environment or the pressure of this atmosphere ka pressure hai na aapke upar. Uske bavajood bhi aap move karte hain, chalte hain, sab kuch karte hain. You do everything. So this is Srishti. The forces of environment is Srishti. Now I am bringing up something very, very unique and important. Now suppose gravity pulls you down. You know this, gravity pulls you down. Why do you grow tall? ग्रेविटी तो आपको नीचे खींचता है ना, गुरुत्वाकर्षण आपको नीचे खींचता है, आप लंबे क्यों हो जाते हैं? एक पेड़ ऊपर क्यों उग जाता है? Why a tree grows up? Why a bird flies? Because you must be applying a force opposite to gravity. Yes or no? आप जोर लगा रहे होंगे ग्रेविटी के विरुद्ध, आप जानते भी नहीं है, यू डोंट इवन नो नोटिस, बट यू आर अप्लाइंग अ फोर्स अपोजिट टू ग्रेविटी. सपोज कीजिए आपके अंदर दिस फोर्स बिकम्स वीक इन साइड यू, ग्रेविटी के अपोजिट फोर्स लगाना कमजोर हो गया, आपको कैसा फील होगा? हाउ विल यू फील इन योर बॉडी एंड माइंड? यू विल फील हेवी, पुल्ड बाय ग्रेविटी. आप उठा नहीं पाएंगे ना, हल्का महसूस नहीं कर पाएंगे. यू विल नॉट फील लाइट. हाउ विल यू फील हेवी? ऊपर नहीं उठा पाएंगे तो नीचे हेवी फील करेंगे. वेयर विल द हेवीनेस इंपैक्ट? ये हेवीनेस कहां असर करेगा आपके जॉइंट पे? इट विल इंपैक्ट द जॉइंट, यस और नो? दिस हेवीनेस इज कॉल्ड एज stress, S-T-R-E-S-S. You talk about stress, but aapko malum nahi hai stress kya hai. You think situation creates stress. No. Put 10 people in the same situation. 5 will get stressed, 5 will not. It is not the situation. It is your inability to handle a situation creates stress. Aapki kshamta nahi hai agar kisi situation ko handle karne ki, tab aapko usme stress hoga. So, are you doing anything to increase your capability and the capacity to handle situation? No, you are not doing it. So, I talked about one force. Ek force ke bare mein baat kiya. The upward force is called Udana. In Kumbhak Kalachar, in Kumbhak Vigyana, we call it Udana. Isko hum Udana kehte hain. Have you heard of this word Udan? Udan suna hai naam aapne? Udna, Udan. This has come from the root Udana. That means opposite to gravity force. There are 84 forces which you are struggling every moment from, through. 84 अलग अलग फोर्सेस में आप काम करते हैं. योर ऑर्गन फंक्शन अकॉर्डिंग टू दीज फोर्सेस. सो विच फोर्स हैज गॉन वीक इन यू बिकॉज ऑफ विच यू हैव गॉट इनटू वन प्रॉब्लम? आपके अंदर कौन सा फोर्स वीक हो गया जिसकी वजह से आप प्रॉब्लम में आ गए? दैट इज व्हाट वी डायग्नोज इन प्राण शक्ति डायग्नोसिस. यही प्राण शक्ति डायग्नोसिस है. We find out the force which has become weak in you, and because of that, you have got into one problem and then another and then another and then another. This is the root cause. So we do pranashakti diagnosis. And in the 9 weeks, you learn the basic module and you get an extra class where the whole module get customized according to your system. 9 hafte tak aap ek module seekhte hain. There are 3 things in that module which actually takes care of all these 8 aspects. Ye 8 cheezon ka wo dhyan rakhta hai. 3 cheeze hain. The first one is called as Anganyasa. The second one is called as
Hatha Vinyasa. The third one is called as Kumbhak Therapy. So in 9 weeks, you learn this module of 3 steps. And then you get an extra class of customization where we diagnose you and customize the whole module according to your system and problem. This is Ashtanga Chikitsa. So it takes care of all the Sharira. Sharira means body and mind complex, Prakriti, Vikriti, Sankhya, Pramana, Marma, Dosha, Garbha, Srishti. And it's a cycle. It's a cycle. So if you work upon the body, see, you will never get a magic pill. If you wait for eternity, you'll not get a magic pill. Koi magic dawai nahi ban sakti sharir ke liye. Why? Because this body is, first of all, not designed for chemical medicine. Is your body designed for chemical medicine? No, your body is not designed for chemical medicine. Jab aap ek petrol ki gaadi lete hain, toh diesel dalte hain usme. Would you put diesel into a petrol vehicle? No, not never. Common sense, it is designed for petrol. So when your body is not designed for chemical medicine, where does this common sense go? Ye common sense kahan chala jata hai is samay jab hum apne sharir ko istemal karte hain. That is why more medicine, more disease in the last 50 years. Enough example, isn't it? So you must work upon this body is magical. Let me give you this guarantee. Ye sharir bahut magical hai. Ye theek karta apne aapko. This is the only gadget which is self-corrective or it corrects itself. Ye khud ko theek karta. Aap mauka de isko. You empower your system and you'll see magic happening in your life. So it is important, wherever you invest your time, money, focus, that thing grows. Aapne dawaiyon pe invest kiya pichle 50 saalon mein, kitni badh gayi, wo aapko rule karne lag gayi. Aap health pe invest kijiye, just invest in health and you'll see your health will improve. Not only your health, the health of next generation will improve. So it is our responsibility that we focus on this beautiful system that we have been given or gifted with and transform our lives, make our lives better. So I'll stop here. Yahan pe main rukunga. So the team will take you forward. Team aapko aage batayenge. Thank you so much for listening to Swamiji patiently. Now I would like to invite Nisha ma'am to share her journey of Ashtang Chikitsa. Nisha ma'am. Yes, I'm a practitioner of Ashtang Chikitsa for more than 2 months from now. And many series of positive developments have taken place in my body. First of all, I was having pain in my left hip, which was diagnosed as lumbar spondylitis, and there was no cure for it. So when I joined this, after I think about 2 months, 70 to 80% of my problem has been solved, in which there was a pain when I used to get up from sitting position. I used to limp a little and then move. Secondly, my skin is softer and much healthy now. I was having allergy problem, in which while sleeping, after 2-3 hours, I had to get up and sneezing starts to, and after 10 to 15 minutes, I had to go to wash my nose and cleaning my nose and all. For 1.5 to 2 hours, I had to wake up and then get back to sleep. But now I'm sleeping from around 10 to 5 o'clock very comfortably without any disturbance. And my BP is also come down to normal, which was a little high, about 150-88. But now it has come down to normal, absolutely normal. So I would like to thank Guruji and the whole team
for this development in my position. Thanks a lot. Thank you so much, ma'am, for sharing your journey of Ashtang Chikitsa. Now I would like to request Aparajita ma'am to please share her journey. Aparajita ma'am. Hello. Yeah, I'm audible. Am I audible? Yes, sure. Yeah. Actually, most probably 7 October से हम लोगों ने join किया. मैं मेरा तो बहुत दिन से joint pain का problem है. बहुत दिन मतलब when I got my second vaccine, immediately after that it started. तो ऑलमोस्ट 1 year हो गया है. तो धीरे धीरे बढ़ते गया. तो मैंने मुझे तो समझ में नहीं आया था, लेकिन मुझे लग रहा था कि इसके लिए होगा क्या. फिर मैं डॉक्टर के पास गई. थ्री ऑलमोस्ट फेमस डॉक्टर्स आई हैव गॉन थ्रू द हॉस्पिटल्स एंड मेड देम एंड डिड व्हाट एवर दे हैव prescribed me about the blood tests and all the tests. तो कुछ भी उन लोगों को समझ में नहीं आया क्या है. फिर उन लोग एक डॉक्टर ने बोला कि ये मसल वीकनेस है मसल का, तो ओनली एक्सरसाइज है, कोई मेडिसिन नहीं है. तो कोई भी फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज, स्विमिंग, योगा, कुछ भी कीजिए आप, वॉकिंग, रनिंग, जो भी कर सकते हैं धीरे धीरे कीजिए. और फिर नर्व का एक पेन कम करने के लिए नर्व का एक दवाई दिया ताकि मुझे महसूस ना हो पेन, क्योंकि एक्सेसिव पेन था. फिर वो दवाई लेके तो मेरा बहुत मतलब काम ही नहीं कर सकती थी. पूरा दिन भर इच्छा होता कि सो जाओ, थोड़ा काम करती थी थोड़ा सो जाती थी, तो ऐसे ही चल रहा था. और डिस्टर्ब स्लीप, फिर एंग्जाइटी होने लगा मेडिसिन के वजह से, बहुत बहुत ही तकलीफ में थी. फिर ऐसे दिल्ली में भी फोर्टिस का हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जो मेडिसिन का, उनको भी दिखाया. फिर कोलकाता में जाके और एक फेमस डॉक्टर का कैसे भी करके अपॉइंटमेंट ये करके दिखाया. वो फिर से सब कुछ टेस्ट किया, कुछ भी समझ में नहीं आया. फिर उन्होंने बोला कि रिमेटोलॉजिस्ट के पास जाइए, क्योंकि मेरा तब तक मेरा जॉइंट सोलन होने लगा. मेरा सब नाकल, हैंड का जो नाकल है सब सोलन है. फिर एंकल जॉइंट, फिर शोल्डर जॉइंट, सब सब सोलन है. कुछ भी काम करती थी तो पेन और ज्यादा इंक्रीज हो जाता था. चलना फिरना बहुत ही मुश्किल होने लगा. काम तो दूर की बात है, इतना ज्यादा पेन था. फिर मैंने थोड़ा आयुर्वेदिक मेडिसिन लेना शुरू किया. एंड ये फेसबुक में मुझे अभिषा का एड आया, तो मैं वेबिनार ज्वाइन किया. देन आई स्टार्टेड डूइंग दिस कुंभ थेरापी धीरे धीरे. 1.5 month के ऊपर शायद हो गया है. मुझे तो बहुत फर्क हो रहा है, बहुत. मतलब मेरा पहले इतना टायर्डनेस, फैटीग इतना ज्यादा था कि बहुत ही मुश्किल था सुबह उठ के कुछ करना. तो अभी तो ऐसे फैटीग तो बहुत कम हो गया है. और पेन बहुत ज्यादा फर्क हुआ ये नहीं बोल सकती हूँ मैं. पेन तो अभी भी है, ज्यादा काम करती हूँ तो पेन बढ़ जाता है, लेकिन मुझे लगता है कि पहले जैसा नहीं है. पेन भी थोड़ा तो कम हो गया है. और फिर जॉइंट में और बोन में मेरा बर्निंग सेंसेशन होता था बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा. अभी भी होता है, लेकिन वो भी बहुत, मेरे ख्याल से 50% कम हो गया है बर्निंग सेंसेशन. ये मेरा फर्क हुआ ये मैं बोल सकती हूँ. मैं तो अभी लुक फॉरवर्ड करती हूँ कि कब वो पूरा ठीक हो जाए. तो लेकिन पूरा हम लोगों को जो सिखाया गया है वो विन्यास जो है पार्ट, लास्ट पार्ट ऑफ द कोर्स,
मैं अभी तक वो नहीं करती हूँ क्योंकि तब उतना मेरा कैपेसिटी अभी तक नहीं हुआ। 3-4 दिन किया तो मेरा मुझे पेन होने लगा और तो मैंने वो छोड़ दिया, लेकिन कुंभक मैं रेगुलरली करती हूँ ऑलमोस्ट एवरी डे। बीच में ट्रेवल कर रही थी तो मुझे 2-3 बार ट्रेवलिंग के बाद जैसे 3-4 दिन होगा बीच में छूट गया था, लेकिन मैं एवरी डे कोशिश करती हूँ करने के लिए। और मेंटर जो है, थैंक्स अ लॉट, थैंक्स अभिषा एंड गुरु जी की मेरा बहुत प्रणाम एंड श्रद्धा मैं ये करती हूँ कि इट इज रियली वर्किंग। मुझे तो होप ही नहीं था कैसे ठीक हो जाऊं, मैं बहुत ही तकलीफ में थी। अभी तो मुझे लग रहा है कि हो पा रहा है कि होने वाला है कुछ अच्छा। थैंक यू सो मच अपराजिता मैम एंड ऑल द बेस्ट टू यू ऑन योर ऑनवर्ड्स जर्नी। एक्सक्यूज मी, थैंक यू। या थैंक यू एंड थैंक यू ऑल। So now I will be sharing the program details with you. I think many of you all must be waiting to know more about the program. So just give me 2 minutes. I will share the screen. Okay, so let us know about the Ashtang Chikitsa online program details now. So it's a guided program conducted online by trained Kumbhak mentors only. So mind you, they are trained Kumbhak mentors. They are not just any yoga teacher who's just done a few courses here and there. So they are actually trained Kumbhak mentors. So program modules M1, M2, M3, 21 days each. So we end up with 63 days of the program. Program overview, duration 9+1, 10 weeks, 2 live classes, 1 learning, 1 main class, plus 1 mentoring or practice class. So basically we have 2 live classes per week. Next step, pay the program fee, fill the PO form and start your classes. So we have to give you the login credentials by which you get the video access. And once you pay the program fee, share the screenshot and you start your classes with M1, M2 and M3. So total classes, M1 module is 6 classes, 3 learning plus 3 mentoring. That is 21 days. Again, M2 module, same 6 classes, 3 learning, 3 mentoring, 21 days. M3 module, 6 classes, 3 learning, 3 mentoring, 21 days. Total classes is equal to 18 learning classes plus 1 customization class. Engagement, 10 weeks. So batch 112. As we come to the near of the end of the 2022, we are in our 112th batch, which starts on 2nd January, the New Year's Monday at 6:30 p.m. So mentor classes for module 1, mentor classes are on Thursdays. For module 2, mentor classes are on Fridays. For module 3, mentor classes are on Saturdays. So basically, you're going to be in module 1 for 3 weeks. Again, you shift to module 2, that is the Pitta module. Again, for 3 weeks. Again, module 3, that is the Kapha module for 3 weeks. So for which you get mentor classes on Saturdays. So class experience. Let's see what our class experience is going to be like. So we have live sessions, of course. Mentors watch participants. Written instruction in English and in Hindi. Session recordings. So what are the extras we are offering? Mental practices, unique diet perspective, knowledge like no other, simple detox. So yearly expense, let's look at how much you may be spending to just manage your disease.
Doctor fees 6,000 to 12,000. Physiotherapy 12,000 to 30,000. Medicines 15 to 30,000. Total 33,000 to 72,000 per year. Plus side effects of allopathic medicines, which we all know about. So before I share the program details, it's very important to know who this program is not for. This program is not for people who are looking for a magic pill and want results tomorrow only. So we are not giving you any program which is going to give you instant results. That can be only possible by allopathic medicines. Who this program is not for, again, not for people who are not ready to work on their body. Not for those who cannot invest 80 to 90 minutes every day on themselves. Not for those who are impatient. It's not for those people also who are looking for a free treatment or just some tips. So what all you get? Pran Shakti diagnosis for root cause determination. Weekly one main class of 60 to 90 minutes. One practice class of 60 to 90 minutes, as I told you all earlier. One main class and one mentoring class. So online course access for 6 months. Videos of all kriyas done in the class. Written instructions in English and Hindi. Private WhatsApp group to ask doubts, questions, 6 days. Individual participant progress tracking feedback. Therapy customization for each participant in the 10th week. Extended support for 30 days after the program is over. So what all you get in a gist? Pran Shakti diagnosis for root cause determination. Weekly one main class of 60 to 90 minutes. Weekly one practice class of 60 to 90 minutes. Online course access for 6 months. Course dashboard, videos of all kriyas done in the class. Course dashboard, you get the written instructions, which we share in the WhatsApp group as well. Private WhatsApp group to ask your doubts, question. We are available from Monday to all 7 days of the week. Individual participant progress tracking feedback, therapy customization for each participant in the 10th week. Extended support for 30 days after the program is over. So program fee for Ashtang Chikitsa INR 14,500. Does that seem a little too high? Yes or no? So let's look what we can do about it. Special webinar pricing. So highly subsidized fee of 6,500, valid only till 31st December. Before we come to the new year, let's take advantage of this subsidized fee and join the program for a better 2023. So 6,500 divided by 19 is equal to 342 per class plus all the 10 benefits. Isn't it amazing? So how to enroll? Pay the program fee, post the payment receipt in WhatsApp group, fill the participant onboarding form, join the class WhatsApp group, start attending classes to learn Ashtang Chikitsa. Payment methods, we'll be sharing this in the chat as well. So you need not write down anything. Discounted fee valid till 31st December 2022, 12:30 p.m. The payment link and the bank account details are given below. The QR code as well. So our super team at your service, Rachna Shrimal Bothra, that's me, program director, Shalini Bhagwat, the class manager, Ashwini Kumar, the manager IT, and a whole team of mentors at the participants' service. Pooja Chopra, Ranjana Swain, Sukesh Raj, R.D. Gupta, Soni Chabaria, Aruna Narayan, Neena Rai, and Suruchi Goel. Neha Upadhyay, who looks after the enrollment, she's the enrollment in charge. Anil Chauhan, the WhatsApp admin. Himanshu Reddy, the technical person working at the back end.
Anita for personal support. So I have hereby shared the program details. Now we will be taking up the questions. Let me see if Swamiji has joined in. Okay, so Swamiji has joined in. So without much delay, I will just put him on spotlight and we will be taking the questions one by one. Thank you so much, Swamiji, for joining us. Good evening. Okay, I'll just unmute you. Yes, Swamiji, you can unmute yourself. Yes. Yes. So we'll just take up the questions. Just give me 2 minutes. Just a sec in the chat. Okay, Samina Aziz, ma'am, can you please ask your question? I've unmuted you. We'll take that up because there's some problem here, so I'm not able to read the questions. Yes. Okay, Amit Varshney, sir, talks about, does Ashtang Chikitsa treat all diseases? So, what actually can treat all your diseases? Your body can treat all your diseases. The body has the strength and mechanism to come out of every disease. To give you a perspective, 100 years back, we didn't have this many number of diseases. There was no diabetes. There was no heart disease, no cancer. Or even if it was there, it was there almost like negligible. And 100 saal pehle koi bimari nahi hoti thi ye sab. Autoimmune disorder, thyroid issue. If you just remember your grandfather, grandmother, apne dada dadi, nana nani ko yaad kare, to bhi aapko pata chalega, they were much better off. Wo humse zyada kahin better the. So, do you think the situation would not create disease at that time? Say 500 years back. Kya situation aise thi ki wo disease nahi hote the? Nahi, wo usme bhi ho sakte the. But the recovery strength of the human body was strong. Manav sharir ka jo recover karne ka strength tha na, wo zyada strong tha. Abhi humne kya kiya? Iske andar ul jalul cheez dalne lag gaye na, medicine dalne lag gaye. Ab iske recovery strength ko hi nash kar diya. To dawai aap bachpan se khate hai na, jab paida hote hai to fir, you know, a kid goes through how many number of immunization, kitne immunization hote hain? है ना, उसके बाद आपने कितनी, अरे पड़ोसी का लड़का ड्रग एडिक्ट नहीं है, आप ड्रग एडिक्ट हैं, जरा देखिए घर में कितनी दवाइयां पड़ी. तो हम ड्रग एडिक्ट बन गए, हमने शरीर का नुकसान कर दिया, भोजन चेंज कर दिया, द फूड वी हैव मेड इट इनटू जेनेटिकली मॉडिफाइड हाइब्रिड एंड इनऑर्गेनिक, है ना, भोजन को खराब कर दिया, वातावरण खराब कर दिया. तो हमारा रिकवरी फैक्टर जो है ना वो वीक हो, बीमारी से ठीक होने की क्षमता जो थी शरीर की वो वीक हो गई. तो अगर आपको बीमारी से निकलना है तो क्या करना पड़ेगा? दवाई ने बीमारी क्रिएट किया, दवाई से तो ठीक नहीं हो. भोजन ने क्रिएट किया बीमारी, भोजन से तो ठीक नहीं. अच्छा करेंगे थोड़ा सपोर्ट मिल जाएगा. बॉडी से कितना एक्सरसाइज करेंगे, बॉडी वीक हो गया. एक्सरसाइज करेंगे, हार्ट अटैक आ जाएगा, क्योंकि हार्ट कमजोर है, लिवर कमजोर है, किडनी कमजोर है. तो रिकवरी फैक्टर को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आपको कुंभक का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा. पहली बात तो ये, क्योंकि ये आपके शरीर का ही मैकेनिज्म है. तो ये रिकवरी फैक्टर है क्या? हाँ, ये रिकवरी फैक्टर है क्या? अगर आप इसको समझ जाएंगे, देन यू कैन थिंक ऑफ रिवर्सिंग एवरी काइंड ऑफ डिजीज. व्हाट इज द रिकवरी फैक्टर ऑफ दिस बॉडी? शरीर का रिकवरी फैक्टर क्या है? तो आपको तीन एग्जाम्पल देता हूं. स्ट्रेंथ, बैलेंस, रिदम. तीन चीज बता रहा हूं मैं. हाँ, स्ट्रेंथ, बैलेंस, रिदम. क्या है ये? इसको हिंदी में क्या बोलेंगे? हाँ, ताकत शरीर की, है ना, किसी चीज कोई काम करने की, अपने आप को बैलेंस रखने की ताकत, और लय की ताकत, यानी कि इसको सही तरीके से इस्तेमाल करना.
लय में इस्तेमाल करने की ताकत। दूसरे तरीके से कैसे बोलेंगे, इसे कहते हैं ताल राग भाव, या फिर भाव राग ताल, भारत। आपको कुंजी दी हुई है हेल्थ की, आपके देश के नाम में ही है। प्रॉब्लम यह है कि आप फिरंगियों की तरफ में देख रहे हैं, उन्होंने तो बर्बाद कर दी दुनिया। तो आपके कल्चर में साइंस है, आपका कल्चर ही साइंस। तो ये कैसे करेंगे, जरा एग्जाम्पल दिया भी होगा, फिर से कर लो, ऐसे उंगलियों को फंसा लीजिए, खींचिए, करके देखेंगे तो पता चलेगा, ऐसे थोड़ी पता चलेगा। उंगलियों को फंसा लीजिए, जस्ट क्लास्प योर फिंगर्स एंड पुल, खींचिए, खींच कर रोक लीजिए, पीछे देखिए आपने क्या किया, सांस रोकी हुई है, हाँ, जरा धक्का दीजिए, पुश, रोकिए, देखिए सांस रोका हुआ आपने। ये स्ट्रेंथ कैसे क्रिएट करते हैं, आपका शरीर कैसे क्रिएट करता है, सांस रोक के। पहला हो गया स्ट्रेंथ, दूसरा हो गया बैलेंस, एक पांव पे खड़े हो जाए, या फिर दूसरा अच्छा एग्जांपल क्या होगा, खड़े होके अपनी वाइफ या हस्बैंड को बोलें कि आपको धक्का दें, आप कितनी जल्दी बैलेंस में आते हैं, है ना। तो आप बैलेंस में कैसे आते हैं, एक टांग पे खड़े होके देखिए बैलेंस कैसे करते, सांस रोक के। फिर अगर आप डांस कर रहे हैं, नाच रहे हैं, शरीर को इस्तेमाल, योगा, जुम्बा, एरोबिक्स, ऐसा भी कुछ कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, शरीर को इस्तेमाल कर रहे हैं, एक लय में, रिदम में इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आप देखेंगे अलग अलग अनुपात में सांस रोक के वो कर पाते हैं। तीनों में आप क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, सांस को रोकने की प्रक्रिया को इस्तेमाल कर। यानी अगर आपको रिकवरी स्ट्रेंथ को स्ट्रांग करना है तो क्या स्ट्रांग करना होगा, इसी को कुंभक कहते हैं। आपको आपका कुंभक वीक हो गया तो रिकवरी स्ट्रेंथ वीक हो गया। तो कुंभक स्ट्रांग करेंगे, स्ट्रेंथ, बैलेंस और रिदम बढ़ेगा। इसी को वात पित्त कफ भी कहा जाता है। आयुर्वेद इसको कैसे देखता है, वात पित्त कफ। तो ये तीन चीजें आप ठीक कर दिए, यही आपका रिकवरी स्ट्रेंथ है, बीमारी से निकालने की ताकत है। ये अगर बढ़ाएंगे तो आप किसी भी बीमारी से निकल जाए। दवाई खाएंगे तो एक की जगह दो, दो की जगह चार, चार की जगह आठ, आठ की जगह 16 बीमारियां आती जाएंगी, क्योंकि दवाई खाना जीवन के विरुद्ध है, विपरीत है। ये तो जो आप बता रहे हैं वो सिर्फ ब्रीदिंग के साथ ही करना पड़ता है, ये जो आपको बता रहे हैं जो, हाँ। अब ये अच्छा सवाल है, क्या ये ब्रीदिंग के साथ ही होता है, ये सारी ट्रीटमेंट है ओनली ब्रीदिंग के साथ? नहीं, ब्रेथ होल्ड एक चीज बताया जिसको कुंभक कहते हैं, मगर कुंभक केवल ब्रेथ होल्ड नहीं। अब एक एक्सपेरिमेंट करो, बहुत तेजी से सांस लेंगे छोड़ेंगे, बहुत तेजी से अगर सांस लेंगे छोड़ेंगे ना, तो आप अपने शरीर में कहीं पकड़ते हैं, कोई पकड़ बनाते हैं इसको तेजी से करने के लिए। जो लोग ये पकड़ नहीं बना पाते वो बहुत रैपिड ब्रीदिंग नहीं कर पाए, ठीक है ना। तो रैपिड ब्रीदिंग करने के लिए भी आपको कुंभक करना पड़ता है, इट इज जस्ट नॉट ब्रेथ होल्ड। ब्रेथ के टर्म से मैं आपको समझा रहा हूं, और आगे चलते हैं। मालूम है आजकल डिमेंशिया बहुत हो रहा है, याददाश्त बड़ी खराब हो जाती है, लोगों को बीमारी होती है, याददाश्त कम हो जाती है, ठीक से याद नहीं कर पाता, इंटेलिजेंस लेवल भी कम हो जाता है। तो याददाश्त को भी होल्ड करना होता है, वो भी होल्डिंग फैक्टर है। तो कुंभक कमजोर होगा तो याददाश्त भी कमजोर होगी। तीसरी चीज हम कहते हैं मनस, अगर अंग्रेजी में ट्रांसलेट करें मन को तो इट बिकम्स द सॉफ्टवेयर ऑफ द बॉडी, शरीर का सॉफ्टवेयर, ठीक है। इसका बड़ा एक अम्ब्रेला जिसको हम कहते हैं कर्म, कर्म को हमने फिर अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड किया। ये कर्म आपका शरीर होल्ड करता है ना, रोकता है ना, तभी तो काम होता है, कहीं तो रोका होगा उसने, तो वो रोकने के लिए क्या किया, कुंभक। तो कुंभक बहुत बड़ा आयाम है। सांसों के टर्म्स में क्यों समझा रहे हैं, क्योंकि आपको एविडेंशियली कुछ समझ में आएगा। अगर मैं कार्मिक टर्म्स में समझाऊं तो आपको कुछ भी नहीं समझ में आएगा, आप कहेंगे ये क्या बात हुई, हवा में बात हुई। तो आप अगर बॉडी को मूव करते हैं तो भी आप ब्रेथ होल्ड करते हैं, मालूम है आपको। अगर आप पीछे की तरफ मूव करेंगे तो सांस लेके रोकना पड़ता है आपको, ट्राई करके देखिए,
है ना, सीधे खड़े होके कमर से पीछे की तरफ बेंड करके देखिए, है ना, आगे की तरफ बेंड करके देखिए, सांस छोड़ के रोकना पड़ता है। यही मैं बता रहा हूं कि आपको शरीर से भी एक्टिविटी करनी है तो भी सांस को रोकना, ये एविडेंट है, बहुत एविडेंट है, मगर इसमें आपका माइंड भी बदलता है, वो बहुत एविडेंट नहीं है। इसलिए मैं माइंड के टर्म्स में बात नहीं कर रहा, है ना, क्योंकि माइंड मैं बोलूंगा आप माइंड को रोक दो तो आप नहीं रोक पाएंगे, तो प्रैक्टिकल नहीं हुआ ना, हम मेथड नहीं बना सकते उसका, है कि नहीं। हम मैं बोलूंगा आप कर्म को तोड़ दीजिए, बीमारी खत्म, तो आप कर्म कैसे तोड़ेंगे? तो प्रैक्टिकल तरीका क्या हुआ, हम कुंभक के जरिए कर्म को तोड़ सकते हैं। या और सिंपलिस्टिक एग्जांपल दूं, अगर आपको लिवर की तरफ में इंप्रूव करना है लिवर को, तो आप क्या करें, एक यूनिट मानते हैं 5 सेकंड, ठीक है, तो एक यूनिट इनहेलेशन, एक यूनिट होल्ड, 4 यूनिट एक्सहेलेशन करेंगे तो लिवर की तरफ में वो कुंभक चला जाता है और लिवर स्ट्रांग होने लग जाता है। किडनी की तरफ करना है तो 4 यूनिट का इनहेलेशन, 2 यूनिट का होल्ड, 1 यूनिट का एक्सहेलेशन करेंगे तो किडनी की तरफ रिवाइवल जाएगा। अच्छा, आप प्रैक्टिस करना शुरू करें तो आप क्या रिवाइव करना है, देखिए सारे ऑर्गन एक दूसरे के साथ में जुड़े हुए हैं, तो हम क्या करते हैं, प्राण शक्ति डायग्नोसिस, यानी कि पता करते हैं कौन सा पक्ष आपके शरीर में सबसे ज्यादा कमजोर है, उससे बीमारियां शुरू हुई, तो आपको मेथड सिखाते हैं, फिर उसको कस्टमाइज कर देते हैं आपके हिसाब से, आपका कमजोर पक्ष पे ज्यादा ध्यान दे रहे हैं, फिर बाकी सारे पक्ष को भी स्ट्रॉन्ग करते हैं। तो ये तरीका है थेरेपी का, और इसमें क्या होता है, कुंभक का इस्तेमाल होता है। तो क्या केवल सांस को रोकने का इस्तेमाल तो नहीं, हम बॉडी मूवमेंट्स देते हैं ब्रेथ के साथ में, ठीक है। 3 चीजें आप सीखेंगे, क्या सीखेंगे, अंग न्यास, मर्म विन्यास या हठ विन्यास, तीसरा है कुंभक थेरेपी। 3 चीजें सीखेंगे आप, पहला है अंग न्यास, यानी बॉडी में जिस तरीके से चीजें फ्लो होती है उसको, आप बैकग्राउंड थोड़ा सा अपना म्यूट कर लें क्योंकि फिर बाकी नहीं सुन पाएंगे। तो अगर आपके शरीर के कुछ ऐसे ऐसे एस्पेक्ट्स जो एक तरीके से फ्लो होते हैं, उनको वो फ्लो करवाया जाता है सांसों को इस्तेमाल करके, उसमें हार्ट का मूवमेंट भी होता है, बॉडी के ऊपर आप मूवमेंट भी करते हैं। दूसरा क्या करते हैं, हठ विन्यास, उसमें बॉडी पूरा मूव होता है सांस को लेके, सांस को रोकना भी होता है उसके अंदर, तो उससे एक जगह पे असर जाता है। तीसरा क्या है, कुंभक थेरेपी, जहां पे हम अलग अलग रेशियो में ब्रेथ होल्ड करते हैं अलग अलग आयामों को एड्रेस करने के लिए। तो प्रैक्टिकल चीज हुआ ब्रेथ होल्ड, जिससे कि हम ऑर्गन को रिवाइव कर सकते हैं, है ना, इसमें बॉडी मूवमेंट भी है। हम साउंड से भी कुंभक कर सकते हैं, यहां पे हम साउंड से नहीं करते मगर दूसरे प्रोग्राम में हम साउंड से करते हैं, हम फोकस से भी कुंभक कर सकते हैं, है ना, इसके लिए भी अलग अलग प्रोग्राम्स में हम अलग अलग चीजों के साथ में कुंभक करते हैं। बट कुंभक एक बहुत बड़ा आयाम है जिसमें के एक पक्ष जो है वो सांस को रोकना भी है, ठीक है ना, वो एक ही पक्ष है, और भी बहुत सारे तरीके से कुंभक किया जाता है, वो इस प्रोग्राम में है, जो जरूरी है वो इस प्रोग्राम में है। हाँ जी, नेक्स्ट। ओके, गायत्री मैम सेज मसल इंप्रूवमेंट आल्सो पॉसिबल फॉर एंड स्किन एंड हेयर केयर। अच्छा, मसल इंप्रूवमेंट, तो ये तो ब्यूटी ट्रीटमेंट के बारे में बात कर रहे हैं। अच्छा, पहली बात ये समझिए कि मसल इंप्रूवमेंट, मसल का बनना जरूरी है। अब मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी समझा रहा हूं, ये आपके शरीर की स्टोरी है, है ना, इसको आपको समझना जरूरी है। आप क्या करते हैं अपनी लाइफ के साथ में वो आपकी जिम्मेदारी है, मेरी जिम्मेदारी क्या है, आपको समझाना। और मैं ये मानता हूं कि आप लोग भारतीय हैं, आप लोग इंडियन हैं, आप लोग समझदार हैं, केवल आपने पढ़ लिख लिया थोड़ा, पढ़े लिखे लोग इतना समझदार नहीं होते। तो थोड़ा अपने एजुकेशन को साइड में रखो और बुद्धि को इस्तेमाल करके अब ये स्टोरी समझे, ठीक है ना। आपको मालूम है कि आपके शरीर में मेन एस्पेक्ट क्या, आप फूड खाते हैं उसको कन्वर्ट होना होता, आप भोजन जो लेते हैं ना उसको दूसरे टिश्यूज में, सेल्स में बदलना होता। ये बदलने में जो आपका शरीर प्रक्रिया प्रोसेस इस्तेमाल करता है उसको कहते हैं मेटाबॉलिज्म, हैं, बहुत सिंपल है ये सब। ये अंग्रेजी वर्ड आपको इधर उधर से बहुत मारे जाते हैं बॉल की तरीके से, आपको समझ में नहीं आता, आप कुछ और कुछ का कुछ समझते हैं, वो लोग भी कुछ का कुछ बताते हैं, मगर आप सिंपल तरीके से समझने की कोशिश कीजिए, इसे मेटाबॉलिज्म कहते हैं। तो मेटाबॉलिज्म से 2 चीजें बनती है, एनर्जी प्रोटीन, 2 ऐसा मान के सिंपल टर्म्स, एनर्जी प्रोटीन। एनर्जी नहीं बना पाएंगे आप तो आपको कहेंगे डायबिटीज हो गई,
प्रोटीन नहीं बना पाएंगे तो आपको कहेंगे थायराइड का इश्यू हो गया, दोनों ही मेटाबॉलिक डिसऑर्डर। ब्लड प्रेशर भी उसी कैटेगरी में आता है और हार्ट डिजीज, ठीक है ना, ये सब मेटाबॉलिक डिसऑर्डर कहे जाते हैं। तो कहां से किससे जुड़ा हुआ है? मेटाबॉलिज्म, यानी जो आप फूड ले रहे हैं उसको कन्वर्ट नहीं कर पा रहे जी। ये बात समझ में आ गई। अब आगे चलते हैं, ये कहां पे, इसकी पहली प्रक्रिया कहां पे होती है? आपके लिवर में होती है। इंसुलिन कहां गिरता है? लिवर में गिरता। आपका T4 टेट्राहाइड्रोथायरोनिन थायरोक्सिन में कन्वर्ट होता है, लिवर में होता। तो लिवर सबसे पहला स्टेप है। अब लिवर आपकी दूसरा ब्रेन भी है, इसको मालूम है कि आपका भोजन क्या है और क्या भोजन नहीं है। तो जैसे ही आप एक गोली खाते हैं, दर्द की कोई गोली है ना, क्या कहते हैं इसको, नॉन स्टेरॉइडल एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग NSAID, ऐसे कोई चीज भी खाते हैं हा? तो वो जब खाते हैं तो वो तो केमिकल बॉम्ब है, आपके लिवर में फूटता है वो जाके, और वो तो आपका भोजन नहीं है, तो लिवर बेचारा उसको फेंकता है। तो 500 मिलीग्राम की टैबलेट खाते हैं तो आपको 2 मिलीग्राम की जरूरत होती, मैं 500 खिलाया जाता। क्यों? क्योंकि 498 मिलीग्राम आपका शरीर फेंक देगा। तो फेंकेगा कैसे, डिटॉक्स कैसे करेगा, किडनी पे जोर आएगा, किडनी डिजीज कितने बढ़ रहे हैं, कल को किसी को भी हो सकता है किडनी डिजीज मालूम है, यूरिक एसिड कितना बढ़ रहा है, ठीक है ना, और भी क्रिएटिनिन लेवल बढ़ रहे हैं, माइक्रो एल्ब्यूमिन एल्ब्यूमिन लेवल्स बढ़ रहे हैं, ये सब किडनी डिजीज का निर्देशक है। तो आप दवाई खाते हैं तो किडनी खराब हो गया, ये तो पक्का 100% है। दूसरी बात, रिस्क क्रिएट करते हैं अपने शरीर में। तो आप थोड़ा केमिकल लगा ले कहीं स्किन पे, खराब सा केमिकल, या फिर खरोच लगा लो तो जलन होगी ना, इसे कहते हैं इन्फ्लेमेशन, ठीक है ना, जलन को क्या कहते हैं, इन्फ्लेमेशन। थोड़ा घी लगा लो, जलन कम हो। तो लिवर भी तो इन्फ्लेमेशन में आता है, आपके केमिकल जो खा रहे तो जलन होती है उसको, वो थोड़ा फैट क्रिएट करता है, उसे क्या कहते हैं, फैटी लिवर। मगर ये गलत तो नहीं है, वो तो बचा रहा है अपने आपको, मगर आप नहीं बचाने देंगे, आपका शरीर कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड बनाएगा। क्यों बनाएगा? क्योंकि आपने रिस्क क्रिएट कर, दवाई खा ली, रिस्क हो गया, अंदर रिस्क आ गया। तो क्या होगा, कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड बढ़ेगा, इससे क्या है, कॉर्टिसोल बनता है। कॉर्टिसोल एक ऐसे मान के चलो एक केमिकल है, नेचुरल केमिकल है आपके शरीर का, जो कि स्ट्रेस या रिस्क को कम करेगा। मगर आप वो नहीं बढ़ने दोगे वो बनने नहीं दोगे, कहेंगे कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड बढ़ गया, खराब कर दिया, गलत कर दिया, स्टैटिन खा लो, डॉक्टर बोलेंगे आपके, ठीक है ना। रिस्क बढ़ेगा तो आपका ब्लड थिक होगा, जब चोट लगती है तो खून थक्का जमता है ना, खून का है ना, बचाने के लिए, आपको बचाने के लिए आपने अंदर रिस्क क्रिएट कर दिया तो गाढ़ा होगा। डॉक्टर क्या बोलेंगे, खून को पतला करने के लिए दवाई खाओ। अरे बाबा आप इतना रिस्क क्यों क्रिएट कर रहे हो? फिर क्या होगा, क्लॉट फॉर्मेशन होगा, कहीं पे क्लॉट होगा, अटैक आ जाएगा, पेरिफेरल आर्टरीज में ब्लॉक होगा, आपके अंग काम करने बंद कर देंगे, ब्रेन में हो सकता है, हार्ट में हो सकता है। हार्ट अटैक क्लॉट से आता है, ब्लॉकेज से नहीं आता। तो पहली बात, आप क्या पढ़ाया जा रहा है आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त में सब कुछ गलत पढ़ाया जा रहा है। क्यों बोल रहा हूं मैं ऐसा, मुझे बता दीजिए, हार्ट डिजीज बढ़ रहा है कम हो रहा है? नंबर वन कॉज ऑफ डेथ है दुनिया में, डायबिटीज बढ़ रही है कम हो रही है, थायराइड बढ़ रहा है कम हो रहा है, कैंसर 12% के रेट से बढ़ रहा है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर बढ़ रहा है कम हो रहा है, 6-10 में से 6 बच्चों को अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर। तो अगर आपको जो पढ़ाया जा रहा है वो सही है तो बीमारी कम होनी चाहिए, होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? मगर बीमारी तो बढ़ रही है, यानी कि जो आपको पढ़ाया जा रहा है वो बिल्कुल ही गलत है। साइंस के नाम पे कुछ भी पेल रहे हैं, कुछ भी समझा रहे हैं आपको, और आप भी मान रहे हैं उसको। तो पहली बात तो इसमें साइंस जैसा कुछ भी नहीं है, है ना, इसमें बेवकूफी है। आपको अपने शरीर को समझना पड़ेगा कि आप रिस्क क्रिएट करेंगे, इसको गलत बोलने लग जाएंगे। ये फीवर करता है कोरोना मारने के लिए, कोरोना को खत्म करने के लिए, आप पैरासिटामोल खा लेते हो, फीवर कम कर देते हो। ये दस्त करता है, आप दस्त बंद कर देते हो। ये उल्टी करता है सफाई के लिए, आप उल्टी बंद कर देते हो। ये दर्द करता है, बताता है प्रॉब्लम है, आप दर्द काट देते हो, रेड लाइट ही तोड़ देते हो। तो क्यों क्रिमिनल बना दिया आपने शरीर को? आप फिरंगियों के चक्कर में पड़ गए। ये गोरे जो होते हैं ना दुनिया में, वेस्टर्नर्स जो हैं, गोरे जो हैं, सबसे बेवकूफ प्रजाति, ये जो करेंगे आखिरकार आपको बर्बाद कर देंगे, वो खुद को भी बर्बाद करेंगे, आपको भी बर्बाद करेंगे, क्योंकि बुद्धि कम है, बिल्कुल बुद्धि नहीं है।
ठीक है ना, तो अगर हमको ये गुलाम नहीं बनाते 1500 साल 1600 साल तो हम ये टेक्नोलॉजी बहुत पहले डेवलप कर चुके होते और वो भी ऐसी कि जो नुकसान ना करे, है ना। तो ये बुद्धि ही नाम से साइंस चुराया, साइंस के नाम पे आप दुनिया को मारेंगे, मार ही रहे, आपकी हालत ऐसे क्यों होगी। दूसरा इसमें एस्पेक्ट है एनवायरमेंट खराब कर दिया, तीसरा एस्पेक्ट है भोजन खराब कर दिया, तीनों ही रिस्क हैं। जब भी आपके शरीर में रिस्क होगा आपके ऑर्गन्स कमजोर होंगे, आपका मेटाबॉलिज्म रिस्क में आएगा, तो यानी कि आप भोजन को कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे किसी और चीज, तो आपका शरीर में मसल नहीं बन पाएंगे, ऑर्गन स्ट्रेंथ नहीं बनेगा, हार्मोनल बैलेंस नहीं होगा, इम्यूनिटी बार बार उठेगी अपने को बचाने के लिए, उसको भी गलत बोलेंगे, इसको फिर बाद में चल के ऑटो इम्यून डिसऑर्डर हो जाएगा। क्यों हो रहा है ये, हम क्रिएट कर रहे हैं। अगर जो हमको पढ़ाया जा रहा है वो सही है तो लोग हेल्दी हो जाने चाहिए, हेल्दी तो नहीं हो रहे, यानी जो कुछ बोला जा रहा है वो गलत है। केवल कुछ ग्रीको रोमन शब्दावली इस्तेमाल करते हैं, आप वैसे ही गुलाम है, आपको लगता है कोई अंग्रेजी बोल रहा है तो बुद्धिमान होगा, ऐसा नहीं होता, ये समझिए ऐसा नहीं होता। कोई अगर टाई लगा लिया कोट लगा लिया तो बुद्धिमान हो गया, ऐसा नहीं होता, कभी नहीं होता ऐसा। तो आपको समझना, मेटाबॉलिज्म खराब हो जाएगा, आपके बॉडी के अंदर टॉक्सिन्स पैदा होंगे, इन्फ्लेमेशन होगा, आपके दर्द होगा। दर्द कैसे होता है, इन्फ्लेमेशन। दर्द क्यों होगा, आपके जॉइंट्स में दर्द है तो वहां पे टॉक्सिन्स हैं, इन्फ्लेमेशन से होगा। किडनी आपकी खराब हो ही रही है इतना समझ जाइए, मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं है तो ऑर्गन डिजीज होगा, हार्ट में, हार्ट काम नहीं कर पाएगा, किडनी नहीं कर पाएगा, लीवर नहीं कर पाएगा काम, नर्वस सिस्टम काम नहीं कर पाएंगे। तो न्यूरोमस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम का मेजर कॉज जो है, आपको याद है आपके बुजुर्ग बोलते थे हर बीमारी पेट से शुरू होती है ना, आयुर्वेद में भी ये बोलते हैं, जठर अग्नि कमजोर हो जाए, मेटाबॉलिज्म खराब हो जाए, ये प्रॉब्लम तो आएगा, आपके मसल तो बनने बंद हो जाए, या उसमें स्टेनोसिस जल तत्व कम हो जाएगा, हार्ड हो जाएंगे, ऐसे नाम कुछ भी रख लीजिए, आपको समझना पड़ा और आप समझ सकते। तो मेटाबॉलिज्म को ठीक कैसे करेंगे ये बता दीजिए, कौन सी दवाई करती, खराब तो आपने दवाई खा के किया, गलत फूड खा के किया, एनवायरमेंट खराब करके किया, इस वक्त में आपको बचाएगा कौन, दवाई बचा लेगी नहीं, बिल्कुल नहीं बचा पाएगी, दवाई खाते खाते आईसीयू में पहुंचना ही है सबको, वेंटिलेटर पे ही मरेंगे ना सबके सब, ये तो डॉक्टरों ने निश्चित कर लिया कि हॉस्पिटल में पैदा होंगे, हॉस्पिटल में ही मरेंगे। तो यानी कि आपको आईसीयू में तो पहुंचना ही है, नहीं पहुंचेंगे तो धंधा कौन करेगा, धंधा कैसे चलेगा, ये समझिए आप। आपका शरीर बचा सकता है, मेटाबॉलिज्म को स्ट्रांग कैसे कर सकते हैं, आप एक काम कीजिए, एक्सपेरिमेंट करो, थोड़ी थोड़ी देर सांस रोकते जाओ, देखो आपके शरीर में ना गर्मी आ जाएगी, पसीना आने लग जाएगा कई लोगों, यानी एक्सरसाइज नहीं किया फिर भी आपने अपने शरीर की मेटाबॉलिक हीट बढ़ा दी, ये कुंभक का मैजिक है। ऑर्गन को रिवाइव करना, मैंने आपको मेथड फॉर्मूला का आइडिया दिया कि लीवर को करना है, किडनी को करना है तो कैसे करना, ये आपका शरीर आपको बचा सकता है इस वक्त में। और कल को आईसीयू में पहुंचेंगे ना तो आपके घर वाले जिम्मेदारी लेंगे, जो रोज कहते हैं डॉक्टर के पास जाओ, नहीं लेंगे, उनको मालूम ही नहीं बेचारों को, डॉक्टर लेंगे जिनके पास आप जाते हो, जिम्मेदारी लेंगे नहीं लेंगे जी, हॉस्पिटल लेगा नहीं लेगा जी, आपकी सरकार लेगी नहीं लेंगे जी, WHO लेगा जिसकी गाइडलाइन फॉलो करते हैं नहीं लेंगे जी, अमेरिका बहादुर लेगा जिसका दवाई खा के आप कट देते हो अमेरिका को, वो हथियार बनाता है और चौधरी बना करता है दुनिया में, कौन लेगा जिम्मेदारी आपकी, कोई भी नहीं लेने वाला जिनकी बातें मान रहे हैं आप, तो कौन जिम्मेदारी लेगा आपकी, आपका शरीर ले सकता। इसको स्ट्रांग करें, इसका रिकवरी स्ट्रेंथ बढ़ाएं, इसका मेटाबॉलिज्म बढ़ाएं, ठीक है, क्रिमिनल ना बनाए अपने शरीर को, आपका शरीर क्रिमिनल नहीं है, लाखों सालों से इसने बचा के रखा है ह्यूमैनिटी को, आज ही गड़बड़ हुई है ना, क्योंकि आपने अपनी बागडोर जो है वो फिरंगियों के हाथ में दे दी, गड़बड़ तो होनी थी, तो गड़बड़ हो गई है, वापस आइए, वापस समझदार बनिए। अगर आपको बचना है, अगर आपको अपनी लाइफ अच्छी करनी है, अगर आपको अपनी लाइफ में स्ट्रेंथ लेके आना है, खुशियां लेके आनी, अंदर से खुशी नहीं हो रही ना, इतनी दवाइयां खा रहे हैं, इतना ज्ञान चर्चा, पूरा यूट्यूब भरा पड़ा है, गूगल भर लीजिए दिमाग, उसके बाद भी खुशी नहीं, मन में खुशी नहीं आती, क्योंकि आपका शरीर ठीक है। तो इसको ठीक करें और आपकी लाइफ बहुत अच्छी सुंदर हो जाएगी। नेक्स्ट
is there any theory for eye cataract, abolish of spectacles? If you have lost your lens, like me, मैंने मेरा तो lens ही खराब हो गया, मतलब accident हो गया था, तो आँख में चोट लग गई, lens खराब हो गया, lens निकाल, तो कुछ नहीं हो सकता. Once you lose something which cannot be regenerated, there is no alternative. वहाँ पे सबसे अच्छा रहेगा, वहाँ पे क्या होता है? सर्जरी, देखो सर्जरी जो है ना, it is not a part of allopathy. सर्जरी is not a part of allopathy. Allopathy ने सर्जरी को डाइजेस्ट कर लिया. सर्जरी जो है ना हमारे महर्षि सुश्रुत की देन है. ही कंपाइल्ड द होल प्रोसेस ऑफ सर्जरी. उन्होंने एक्चुअली इसको काफी प्रमोट किया. और जो हिपोक्रेटस था ना, जिसकी ओथ लेते हमारे बच्चे मेडिकल कॉलेज में जाके हिपोक्रेटिक ओथ लेते, वो महर्षि सुश्रुत की तीसरी जनरेशन से सर्जरी सीख के गया था. तो सर्जरी हमारी देन है दुनिया को. सर्जरी कुछ केसेस में कंपल्सरी होता है और वो बहुत काम आता है. आजकल ऐसा नहीं है कि जैसे सर्जरी करते हैं, हर चीज में सर्जरी बताते हैं. स्लिप डिस्क का सर्जरी, फ्रोजन शोल्डर सर्जरी, कोई ठीक होने का चांस नहीं है. किडनी है खराब, किडनी ट्रांसप्लांट कर दो. सारे मारे जाते हैं किडनी ट्रांसप्लांट करके, सक्सेसफुल नहीं होता, आपकी लाइफ और खराब हो जाएगी. घुटने बदलवा लो, आपकी लाइफ खत्म. घुटने बदलवा लिए, लाइफ खत्म. ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि रीजनरेशन नहीं कर सकते, पहली बात यह. तो रीजनरेशन किस केसेस में, किन केसेस में आता है? आई के क्या लेंसेस अगर आपके मोटे लगे हैं तो क्या कम हो सकते हैं? हाँ, हमारे पास में बहुत एग्जांपल हैं. दो चीज आपको समझाने की कोशिश करता हूं, आप इसको समझिए. जो आपके आंखों की रोशनी है ना, ये सूर्य की देन है, सन की वजह से होता है. जो सन है ना वो इसको रेगुलेट करता है. सन वो फैक्टर है जो कि आपकी आंखों की रोशनी को रेगुलेट करता है. अच्छा, आपके शरीर में भी सन का इंपैक्ट या फिर सन का एस्पेक्ट है. सूर्य पक्ष होता है, ठीक है ना? सूर्य पक्ष जो है ना वो आपकी आंखों की रोशनी के लिए. अच्छा, सूर्य पक्ष को स्ट्रॉन्ग करने के बहुत तरीके हैं, ठीक है? एक तरीका क्या है? अपने शरीर में सूर्य का फ्लो बढ़ाएंगे, जिसे आमतौर पर उसका एक बहुत बेसिक वर्जन जो है उसको कहते हैं सूर्य नमस्कार. हमारे देश में योगा में बड़ा बड़ा प्रचलित है सूर्य नमस्कार, मगर बहुत ही बेसिक वर्जन है, ठीक है ना? उससे भी आपका सूर्य पक्ष स्ट्रांग होता है आपके शरीर में. दे सूर्य क्रिया, सूर्य कुंभक, इस तरीके से बहुत सारी चीजें आपको ब्रेथ को इस्तेमाल करके भी सूर्य पक्ष को स्ट्रांग कर सकते हैं. और भी कई सूर्य यंत्र के जरिए भी आप अगर एनवायरमेंट में कुछ चेंज करें यज्ञ के थ्रू, तो उससे भी आप अपने शरीर में सूर्य पक्ष को स्ट्रॉन्ग कर. ये सब साइंस है, लेकिन बहुत डीप साइंस है, सबको नहीं समझ में आना, इसीलिए ये बर्बाद थोड़ा सा गड़बड़ हो गया. लेकिन आप समझिए कि सूर्य, अगर सूर्य पक्ष स्ट्रांग होता है आपके शरीर में तो आपकी आंखों की रोशनी बढ़ेगी. एग्जाम्पल, हमारे पास में कई लोग आते हैं, वो कहते हैं कि हमारे स्पेक्स निकल गए, ठीक है? हमारा स्पेक्स निकल गया कुंभक करके, ग्लूकोमा ठीक हो गया कुंभक करके. आई में प्रेशर बनता था, ग्लूकोमा में एक कॉमन चीज है, आई में प्रेशर ज्यादा हो जाता, कुंभक किया, आई का प्रेशर कम हो गया. और डॉक्टर बिलीव नहीं कर रहे ग्लूकोमा क्योंकि ठीक ही नहीं होता मगर कुंभक करने से होता है. अच्छा, जिनको नाइट ब्लाइंडनेस है, धीरे धीरे करके उम्र के साथ भी आता है. कुंभक करेंगे तो रॉड्स एंड कोन की एक्टिविटी जो है आपके रेटिना में, उसकी एक्टिविटी, वहां पे ब्लड फ्लो कुंभक करने से बढ़ता है. तो नाइट ब्लाइंडनेस जैसी चीजें भी निकल जाएंगी. आपका कई लोगों को कैटरेक्ट बहुत जल्दी आने के चांसेस होते हैं. कैटरेक्ट जिनको जल्दी आता है उसमें एक पक्ष है, अगर उनके शरीर में कफ विकार होगा तो उनको कैटरेक्ट होने के चांसेस जल्दी होते हैं. कफ को पिघलाने का सबसे आसान तरीका है कुंभक, यानी उसको इस्तेमाल करने का, उसको बैलेंस करने का सबसे पावरफुल और आसान तरीका है कुंभक. आंखों की कई बीमारियों में ये मदद कर सकता है. एक एग्जांपल मेरा भी है, मैं जब ऑलमोस्ट 14 साल का था तब मेरा 3 बारी आंखों का ऑपरेशन करना पड़ा, क्योंकि एक लेंस निकाला, दूसरा डाला, वो खराब हो गया, फिर दोबारा डाला. तो आज मैं अप्रोचिंग 50 साल का हूं, मगर मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आई आंखों की, दूसरी आंख में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है.
आ जानी चाहिए थी, जब मेरा ऑपरेशन एक आंख खराब हुई दूसरी आंख में इमिडिएटली विद इन 5 to 10 years प्रॉब्लम आ जानी चाहिए थी, नहीं आई। क्यों नहीं आई? क्योंकि कुंभक ने इसको सपोर्ट किया। तो बहुत केसेस में हम आई प्रॉब्लम को रिवर्स कर सकते हैं अगर आप कुंभक करें। एक और पार्ट बताता हूं, कई लोगों को आंख में प्रॉब्लम ब्लीडिंग की आ जाती है, रेटिना डिटैचमेंट की आ जाती है, वो शरीर के अंदर गर्मी बढ़ने से आ जाता है। यानी सूर्य पक्ष रोशनी देता है मगर सूर्य ज्यादा पक्ष ज्यादा हो जाए तो नुकसान भी होता है। तो अगर कुछ ऐसी चीज है कि रेडिश आई रहती है, लालीपना रहता है उसके अंदर, खून आ जाता है, आड़ी रेटिना डिटैचमेंट हो जाते हैं, ऐसे में कुंभक रेटिना डिटैचमेंट के लिए बहुत, जैसे कहते हैं ना, रामबाण औषधि है, और कोई चीज आपके आड़ी को नहीं बदल सकता। लेकिन कुंभक को अगर आप रेगुलेट करेंगे तो ये जो ब्लीडिंग हो जाता है, गर्मी हो जाती है, क्योंकि इसको हम फिर हर एक पर्सन के हिसाब से उनको देते हैं। हम देते हैं आप हीट नहीं झेल पाएंगे तो कूलिंग डाउन प्रोसेस देते हैं, ये दोनों जैसे ही बैलेंस आएगा आपके आंख में बड़ा फायदा आ जाएगा। तो हाँ, इसको बहुत सारे केसेस हम इसको रिवर्स कर सकते हैं, मगर एक बार अगर लेंस ओपेक हो गया तो वापस नहीं होगा, ये समझ जाइए। तो उसको करना भी नहीं है ठीक, यानी उसकी वजह से कोई और प्रॉब्लम नहीं है, ये इंश्योर कीजिए, ठीक है ना। और उसमें एक ही उपाय है, फिर एक बार ओपेक हो गया तो उसको निकाल के आईओएल इंट्रा ऑक्युलर लेंस डाल सकते हैं, मगर आगे कोई प्रॉब्लम नहीं आए उसके लिए कुंभक करना जरूरी है। नेक्स्ट। ओके, दिस बल्ज L4 L5 S1 क्योरेबल? एक ऐसे चपटे चपटे पत्थर आते हैं ना गोल गोल बड़े सुंदर से, ऐसे 33 स्टोन्स आप इकट्ठे कर लीजिए, बीच में ड्रिल करके छेद करो और उसमें रस्सी डाल दो, ये आपकी रीढ़ की हड्डी बन गई। रस्सी को खींचे, देखिए रीढ़ की हड्डी अलाइन हो जाएगी, ठीक है। रस्सी को ढीला छोड़िए, पत्थर एक दूसरे पे खिसकेंगे, इसे स्लिप डिस्क कहते हैं। तो स्लिप डिस्क क्यों हुआ है पहले वो समझ, ये जो टेंशन था जिसकी वजह से अलाइनमेंट था डिस्क में, वो टेंशन उसको कहते हैं व्यान, व्यान शक्ति, वो व्यान शक्ति कमजोर हो गई। उसको कौन सी सर्जरी ठीक करेगी मुझे बताइए, उसको कौन सी दवाई ठीक करेगी मुझे बताइए। एक डिस्क का ऑपरेशन करा लेंगे तो दूसरी जगह हो जाएगा, स्लिप कर जाएगा। एक कंधे का ऑपरेशन कराओगे दूसरी जगह हो जाएगा। किसी का ठीक हुआ है अभी तक? किसी का भी ठीक नहीं हुआ। तो आप ऑपरेशन करा लें, वो इमरजेंसी मैनेजमेंट के लिए ठीक है, मगर ट्रीटमेंट तो करो अपना। ये व्यान शक्ति कैसे बढ़ाओगे? तो हम जो सिखाते हैं उसमें कुंभक थेरेपी में जो तीसरा पार्ट है, तीसरा पार्ट है वो है व्यान क्रिया कुंभक। तो व्यान क्रिया कुंभक करेंगे तो ये व्यान शक्ति बढ़ेगी, आपके स्ट्रेंथ बढ़ेगा, स्पाइन का, आपके जॉइंट का स्ट्रेंथ बढ़ेगा, आपका स्केलेटल स्ट्रक्चर का स्ट्रेंथ बढ़ेगा, तो आगे नहीं होगा आपको, ये ठीक हो जाएगा। अभी ठीक करने के लिए अगर आप अलाइनमेंट करेंगे, अभी किसी ने पूछा हिप में, बेसिकली ये समझिए कि आप गाड़ी को बहुत उबड़ खाबड़ जगह में ले जाते हैं तो व्हील अलाइनमेंट कराना पड़ता है ना भाई, अपने शरीर को तो आप बहुत गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं, इसका अलाइनमेंट कहाँ कराना चाहते हैं? कौन सी वर्कशॉप में गए आप बताइए? तो आपका अलाइनमेंट बिगड़ गया। तीन अलाइनमेंट शरीर के होते हैं, नाभि कौड़ी नले। नाभि का अलाइनमेंट जिससे मेटाबॉलिज्म ठीक होगा, कौड़ी का अलाइनमेंट मिडिल ऑफ चेस्ट कौड़ी का अलाइनमेंट जिससे कि लंग और हार्ट का स्ट्रेंथ बढ़ता है, ठीक है ना। तीसरा अलाइनमेंट होता है जांघों का जिससे फिजिकल अलाइनमेंट होता है, फिजिकल स्ट्रक्चर का अलाइनमेंट। हिप में प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि आपके बॉडी में राइट और लेफ्ट साइड का अलाइनमेंट नहीं है। तो हम आपको दूसरे पार्ट में तीन चीजें सिखाते हैं, दूसरे पार्ट यानी हठ विन्यास, उसमें क्या सिखाते हैं? उसमें सिखाते हैं एक प्रोसेस है, उसे कहते हैं समर्पण हठ कुंभक। इसका मतलब क्या, वो क्या करेगा? वो लेफ्ट और राइट को अलाइन कर देगा। जैसे जैसे अलाइनमेंट होने लग जाएंगे आपके शरीर में, आप देखेंगे ये इश्यूज कम हो जाते हैं, ठीक है ना। मेटाबॉलिज्म एक चीज नहीं है ना, केवल अलाइनमेंट से भी नहीं होगा, मेटाबॉलिज्म ठीक करेंगे, रिकवरी फैक्टर बढ़ाएंगे, अलाइनमेंट करेंगे, आप देखेंगे होलिस्टिकली ठीक हो जाएगा आपका शरीर। नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, कैन थायराइड बी ट्रीटेड विद दिस थेरेपी? इफ यू हैव थायराइड
And you want to thyroid, then put your number down in the chat box, right? Thyroid by the side of that, because we run a separate program for thyroid. We run a separate program for diabetes, for blood pressure and heart disease, for cancer, and for asthma and allergy. We also run program for conception, garbhadhana, conception ke liye, kyunki fertility bahut weak ho gayi humanity ki. तो बिना दवाई के बिना आईवीएफ के कैसे कंसीव करें. वी ऑल्सो रन अ प्रोग्राम कॉल्ड अष्टांग गर्भ संस्कार टू मेक योर बेबी जेनेटिकली स्ट्रॉन्ग. उनको दैव बनाना चाहते हैं. अब हम अगली जनरेशन को बहुत स्ट्रांग करना चाहते हैं. हमारी जनरेशन, ये जनरेशन तो बहुत वीक होगी, अगली जनरेशन बहुत स्ट्रांग करेंगे. सी सो वी ऑल्सो आर गोइंग टू स्टार्ट अ चिल्ड्रंस प्रोग्राम इन कमिंग जनवरी. ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम रन करते हैं. इफ यू हैव अ पर्टिकुलर प्रॉब्लम लाइक थायराइड, है ना, अगर थायराइड पहले हुआ और उसके बाद में आपको थोड़ा बॉडी पेन और ये पेन हिप में जॉइंट में हो रहा है, तो फिर आप थायराइड करें, ठीक है ना. अगर आपका मेजर इशू न्यूरोमस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम है, तब आप यहां से एड्रेस कर सकते. ये अप्रोच अलग अलग है, बस केवल ये बात है. ओके, ललिता मैम टॉक्स अबाउट पार्किंसन, लोग ठीक हो सकते हैं हैंड एंड लेग इफेक्टेड हो तो. पार्किंसन का मतलब क्या होता है? पार्किंसन को समझ तो लो पहले, फिर आपको पता चलेगा इसको ठीक कैसे करेंगे, ठीक है ना. 100 साल की रिसर्च हुई पार्किंसन के ऊपर, और 100 साल के बाद आज के टाइम पे एक इजरायली बंदा था और एक जर्मन बंदा था, इन सब ने अच्छा काम किया इसके ऊपर, लेकिन बड़ा लंबा चौड़ा काम किया. देखिए नासा का ऑब्जर्वेटरी ना बताता है कि कब सूर्य ग्रहण होगा, कब चंद्र ग्रहण होगा, और आपका ना 5 रुपए का पंचांग जो आपके दीवार पर टंगा हो ना, वो भी सही बताता है, एग्जैक्टली परफेक्ट बताता है. इसीलिए मैं बता रहा हूँ, बेवकूफों की बात मानेंगे तो आपको अरबों रुपए खर्च करने पड़ेंगे एक सिंपल सी बात जानने के लिए. बुद्धिमान बनना ज्यादा जरूरी है. पार्किंसन होता क्या है? 100 साल का रिसर्च किया और आखिर में क्या पता चला कि पेट में अगर आपका डाइजेशन ठीक नहीं, मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं, तो क्या होगा, शरीर में बना हुआ अनफोल्डेड प्रोटीन अगर ठीक से नहीं बना तो वो वेगस नर्व से ब्रेन में चला जाता है, ठीक है ना, ब्रेन में चला जाता है, वहां पे टिश्यू डैमेज करता है. तो आपको क्या दे देते हैं, ऐसा पता लगाया था एलोपैथी ने कि डोपामिन का प्रोडक्शन हैम्पर होता है, तो आपको डोपामिन थेरेपी दे दिया जाता है. क्या डोपामिन थेरेपी काम करती है? नहीं, डोपामिन थेरेपी से रेजिस्टेंस आया तो फिर लिवोडोपा थेरेपी देने लग गए. ये आपको नुकसान करती है, काम नहीं करती, कोई भी ये थेरेपी काम नहीं करती. तो पार्किंसन के नाम पर जो आपको बताया जा रहा है वो ट्रीटेबल नहीं है पार्किंसन, पहली बात. दूसरी बात, कोई और नजरिया आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा उसको ट्रीट कर. लेकिन ये देखिए इतनी मार्केटिंग हुई है एलोपैथी की, कमाल की, आप दरवाजा खोलते क्लिनिक मिलता, कोई ट्रीटमेंट नहीं है. डायबिटीज का ट्रीटमेंट नहीं है, ब्लड प्रेशर का ट्रीटमेंट नहीं है, थायराइड का ट्रीटमेंट नहीं है, पार्किंसन का ट्रीटमेंट नहीं, फिर भी वहीं जाते हो. वो कहते हैं जी नहीं होगा, फिर भी वहीं जाते हो. मतलब ये कब छोड़ेंगे आप? जो कहते हैं ट्रीटमेंट नहीं होगा फिर भी वहीं जाते हैं, कोई दूसरा तो दरवाजा खोलो. तो 10,000 साल पहले आयुर्वेद में हमारे चिकित्सकों ने, ऋषियों ने, वैद्यों ने ये बोला कि ऊर्ध्वगत वायु से पार्किंसन, 10,000 साल पहले बोलो, और आज वही पता कर रहे. केवल ग्रीको रोमन टर्मिनोलॉजी डाल दिया वहां पे, ठीक है ना. तो ये फिरंगी जो है ना, ये हमारी ही नॉलेज पे अधिकार कर लेते हैं. अश्वगंधा यहां से ले जाते हैं और उसको पता नहीं क्या क्या नाम से बेचते हैं पैकेजिंग करके. तो साइंस आपकी देन है, दुनिया को, भारतीयों की देन है. ये इस पर कब्जा आपको वापस लेना पड़ेगा, नहीं तो ये लोग साइंस के नाम पर दुनिया को बर्बाद कर देंगे. तो ऊर्ध्वगत वायु का मतलब क्या होता है? ऊर्ध्वगत वायु का मतलब वो क्या होता है? मूवमेंट, फ्लो, बॉडी में मेटाबॉलिक फ्लो अगर रिवर्स हो जाए तो. ये रिवर्स क्यों होगा? क्योंकि आगे नहीं जा पाएगा, ठीक है, आगे नहीं जा पाएगा तो उल्टा जाएगा. अगर एक इंसान को 10 साल 15 साल 20 साल तक कॉन्स्टिपेशन के जरिए वो गुजरता है तो उसको पार्किंसन हो जाएगा. तो ये अगर आगे फ्लो करवाना है तो क्या करना पड़ेगा? आपके जूस पीते हो ना, उसमें पल्प फंस गया स्ट्रॉ में, तो क्या करेंगे निकालने के? थोड़ा जोर लगाते हैं ना, थोड़ा जोर लगाते हैं. आपके किचन का सिंक ब्लॉक हो गया, थोड़ा जोर लगाते हैं. कुंभक क्या है? अंदरूनी जोर लगाना है.
तो पार्किंसन उससे ठीक होगा, बिल्कुल ठीक होगा, 100% ठीक होगा, मगर किस सिचुएशन में कौन सा इंसान है उसको उतना टाइम लग सकता, तो टाइम अलग अलग लगेगा, मगर ठीक तो इसी से होगा, और कोई तरीका नहीं है, क्योंकि हम इसको फ्लो को ठीक करवाएंगे। एक और चीज है, कुंभक करेंगे ना तो आपकी भूख बढ़ जाती है, भूख बढ़ने का मतलब ही होता है कि फ्लो खुल गया। तो अगर हम कुंभक का इस्तेमाल करें तो पार्किंसन को बहुत हद तक हम रिवर्स कर सकते हैं, कई केसेस में, ज्यादातर केसेस में 100% कर सकते हैं, कुछ केसेस में काफी रिलीफ दे सकते हैं, और कोई तरीका नहीं, क्योंकि अगर आप दूसरी चीजें लेवोडोपा ट्रीटमेंट लेते हैं तो आपका शरीर ऑलमोस्ट लाइक खराब होता जाता है। तो क्या ये ट्रीट किया जा सकता है? हाँ बिल्कुल किया जा सकता है, लेकिन क्या हमारे पास पार्किंसन के लिए प्रोग्राम है? नहीं, अभी हमने नहीं शुरू, क्योंकि प्रोग्राम को फिजिबल बनाने में नंबर प्ले करता, हर चीज लक्ष्मी माँ की कृपा से होगा, कोई भी काम होगा तो अगर वो नंबर नहीं आएंगे तो प्रोग्राम सस्टेनेबल नहीं होता। हम चाहते हैं कि इस तरफ में इन्वेस्टमेंट किया जाए, क्योंकि ये आयाम बहुत बड़ा आयाम है, इस पे खूब इन्वेस्टमेंट चाहिए और बहुत लोगों को फायदा होगा, बहुत बहुत फायदा होगा, जितना एलोपैथी ने लोगों को फायदा दिया उससे अरबों गुना ज्यादा फायदा होगा। तो मगर अभी तो इन्वेस्टमेंट इस पे नहीं किया जा रहा, गवर्नमेंट नहीं करती है, कोई प्राइवेट बॉडी भी नहीं करती है, मगर मेडिसिन पे सभी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो फिजिबिलिटी एक चीज है, पार्किंसन का अलग प्रोग्राम हम रन नहीं कर पा रहे क्योंकि फिजिबिलिटी फिजिबल नहीं है इस वक्त में, आगे चल के जरूर करेंगे, क्योंकि हमारा अपना ही एक हमने फाउंडेशन स्टार्ट किया जिसमें अगर हमारे पास पैसे आने लग गए तो विल गिव सच काइंड ऑफ ट्रीटमेंट इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए, या ऐसे केसेस में हम वो ट्रीटमेंट चालू कर देंगे, मगर अभी फिलहाल में अगर ये प्रोग्राम किया जाए अष्टांग चिकित्सा, इसी से पार्किंसन में बहुत फायदा हो जाएगा, और हम कस्टमाइज कर देंगे अकॉर्डिंग टू द कंडीशन। एनी रेमेडी फॉर जॉइंट हिप रिप्लेसमेंट सर्जरी, राज शर्मा? रिप्लेसमेंट का मतलब क्या है कि वो ठीक नहीं कर पा रहे, पहली बात ये समझे, तो कौन ठीक करेगा? क्या हिप का रिप्लेसमेंट रोका जा सकता है? हाँ रोका जा सकता है, बहुत केसेस में ये रोका जा सकता है। हाँ कोई एक्सीडेंटल डैमेज है या डैमेज बियॉन्ड रिपेयर अगर कुछ है तो उसको नहीं रोका जा सकता, उसके लिए फिर कुछ और बचता नहीं है सर्जरी के अलावा, तो ज्यादातर केसेस में इसको रोका जा सकता। कैसे रोकेंगे? बहुत सिंपल सी चीज बता रहा हूं, बहुत सिंपल और आसान सी चीज बता रहा हूं। हिप का मतलब होता है हमारे मगर अगर अगर आपको सिंपल टर्म्स में समझाऊं, ब्रेथ के टर्म्स में समझाऊं तो ऐसे कहते हैं अपाना, यानी सांस रोकने की क्षमता, आपकी सांस रोकने की क्षमता ही आपकी अपान की क्षमता है। एक्चुअली इससे ज्यादा है, मैं बहुत सिंपल टर्म्स में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो हिप का प्रॉब्लम कब आएगा? जब आपकी सांस रोकने की क्षमता कमजोर हो जाएगी। दूसरी चीज, आपकी बॉडी का अलाइनमेंट बिगड़ जाएगा। ये दो चीज समझिए, दो चीज अगर हम ठीक कर दें, अलाइनमेंट भी ठीक कर दें तो भी आपके हिप में आराम मिल जाएगा। मैं अपना एग्जाम्पल लेता हूं, 2 मंजिल से मैं एक हार्ड सर्फेस पे गिर गया कमर के बल, काफी पहले की बात, तो ऑब्वियसली आप समझ सकते हो कि हिप की क्या हालत हुई होगी। आज मेरे हिप में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। शायद अगर मैं किसी डॉक्टर के पास में गया होता, क्योंकि प्रॉब्लम काफी समय तक रही थी फिर ठीक हो गई, तो वो उनके पास में इसके अलावा तो कोई ऑप्शन होता नहीं कि भाई हिप रिप्लेस कर लो या इस तरीके की सर्जरी करवा लो। तो क्या इसको हम रिवर्स कर सकते हैं? 100% कर सकते हैं, रोक सकते हैं। बियॉन्ड रिपेयर वाले केसेस में थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, मगर एक तो चीज हम बोलते हैं कि अपने शरीर को थोड़ा मौका दे दे, 6 मंथ ऑफ अष्टांग चिकित्सा, उसके बाद हिप अगर करवानी पड़े तो करवा लो, मगर ज्यादातर चांसेस हैं कि उसमें ही ठीक हो जाए। Next. Okay, now we'll take up the questions among the participants who have raised their hands. So, Samina Aziz, ma'am, I've already unmuted you. You can ask your question, please. Yeah.
जस्ट आई वॉन्ट टू नो कि ये कुंभकर्ण अभी हम ये कोर्स लेंगे तो ये थायराइड क्योर, मुझे अभी तक यही पता चला है कि थायराइड क्योरेबल नहीं है, अगर मतलब योगा है या और बहुत सारी मैं आगे भी कर चुकी हूँ तो हम दवाई भी बीच में बंद कर देते हैं, फिर अगेन वो 3 महीने के अंदर फिर से वो इंक्रीज हो जाता है, दवाइयां लेनी ही पड़ती है। देखिए थायराइड का दवाई से इलाज है नहीं, दवाई लेके आप नंबर को थोड़ा अपने हिसाब का बनाते हैं। देखिए एक सिंपल सी चीज बताऊं, अगर सपोज कीजिए अगर नहीं लेते हैं तो फिर वो इंक्रीज ही रहता है, मतलब वो बड़ा ही रहता है। लेते हैं तो इंक्रीज रहता है वो तो ठीक है, मगर लेते हैं तो कौन ठीक हो जाता है? तो आप केवल नंबर में नहीं नहीं ऐसा नहीं होता, सिम्टम नहीं जाते हैं थायराइड की दवाई से, सिम्टम लोगों को लगता है कि वो चले गए मगर सिम्टम नहीं जाते हैं, दवाई की डोजेज बढ़ती जाती है। एक एग्जांपल मैं आपको दे देता हूं, हमारे पास में हम थायराइड का प्रोग्राम रन करते हैं, बहुत लोग थायराइड से निकल गए हैं। थोड़ा बहुत अगर डिफिकल्ट सिचुएशन आने पर ऊपर नीचे भी होता है तो फिर सेटल हो जाता है बिना दवाई लिए, क्योंकि आपका शरीर का रिकवरी फैक्टर अगर ठीक होगा ना। देखिए नंबर्स तो हमेशा सिचुएशन के हिसाब से ऊपर नीचे होते हैं, सिम्टम अगर आपके ठीक हो गए, नंबर कुछ भी रहे तो आपको पता भी नहीं चलेगा, है ना। तो इसका इलाज क्या है कि बॉडी का रिकवरी फैक्टर अगर हम ठीक कर देंगे तो ये ठीक कर लेता है, सिचुएशन थोड़ी खराब हुई थोड़ा ऊपर नीचे, मगर नंबर की जरूरत नहीं ना, अनलेस अंटिल आपके सिम्टम नहीं आते, सिम्टम ठीक हो जाएंगे। ये तो आप देखेंगे हमारे थायराइड के प्रोग्राम में कहते हैं लोग, क्योंकि सिम्टम सारे के सारे सिम्टम चले गए, वो दवाई छोड़ रहे हैं। कुछ लोगों के तो नंबर्स बिल्कुल ठीक है, कुछ लोग बहुत कम लोग हैं जिनके नंबर फ्लक्चुएट फिर भी करते हैं, मगर वो कहते हैं कि हम दवाई नहीं लेते फिर भी नंबर ठीक आ जाता। तो दवाई खा के नंबर ठीक करने से बॉडी का वापस रिकवरी, नंबर ठीक करने का स्ट्रेंथ तो बढ़ता नहीं है, वो तो आपके ब्लड में कुछ डाल दो टेस्ट करके दिखा दो जी ठीक है, वो कोई इलाज नहीं है, थायराइड का कोई इलाज नहीं है। दूसरी बात TSH लोगों का बढ़ता है, तो TSH थायराइड का इशू है ही नहीं, आपको ये समझना पड़ेगा, TSH थायराइड से रिलेटेड ही नहीं है, वो पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलेटेड, इसमें रिवर्स फैक्टर होता है। आपको थायरॉक्सिन दे देते हैं, थायरॉक्सिन क्या है, T4 है, tetrahydrothyronine, वो आपके लिवर में कन्वर्ट होता है T3 में, ठीक है। अगर आपके ब्लड में ये ज्यादा दिखाई दिया तो अपने आप ही TSH पिट्यूटरी कम रिलीज करेगा, यानी कि रिवर्स एक्शन की वजह से वो दिखा रहे हैं कि आपका TSH ठीक आ रहा है, मगर ये कोई ट्रीटमेंट नहीं है, ये कोई ट्रीटमेंट नहीं, ये तो धोखा दे दिया आपने बॉडी को। तो बॉडी को धोखा देके अगर आप ट्रीटमेंट को ट्रीटमेंट कह रहे हैं तो अब कौन बचाएगा, फिर इंसान को बचाएगा कौन, ये बताइए। तो केवल नंबर को सही दिखाना ये ट्रीटमेंट नहीं होता, नंबर को ठीक दिखाने की जरूरत भी नहीं है, सिम्टम ठीक करने की जरूरत है, आपकी प्रॉब्लम्स को ठीक करने की जरूरत है। और थायराइड का कोर्स करके सैकड़ों एग्जांपल हैं कि थायराइड तो कोई बीमारी ही नहीं है, ये बहुत आसानी से ठीक हो जाता है, आपके सिम्टम आसानी से ठीक हो जाते हैं, दवाई खाने की जरूरत नहीं होती। या आप वेबिनार, हम आपको लिंक भेज देंगे इसका, आप ज्वाइन कीजिए पहले वेबिनार, टेस्टिमोनियल देखिए, ऐसे बहुत सारे टेस्टिमोनियल हमारे पास में रोज आते हैं, है ना। तो दवाई इसका इलाज नहीं है, दवाई खा के नंबर तो ठीक कर लेंगे आप मगर प्रॉब्लम ठीक नहीं होगी, ठीक है। लॉन्ग टर्म में आपकी डोजेज बढ़ती जाएगी, वो भी फिर आपका शरीर भी उसके हिसाब से खराब भी होता जाएगा। सिंथेटिक कोई भी केमिकल डाल रहे हैं शरीर में, ये शरीर के लिए सूटेबल नहीं है, ये कॉमन सेंस है, है ना। डीजल की गाड़ी में पेट्रोल नहीं डालते, पेट्रोल की गाड़ी में डीजल नहीं डालते, कभी कभी डाल दिया करो, नहीं जी ऐसा थोड़ी है, ये तो बेकार की बात है। तो ये बेकार की बात नहीं है कि आप शरीर में कुछ भी डालते हो, ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और ऐसा कोई नहीं कह रहा कि थायराइड ठीक नहीं हो सकता, क्योंकि बहुत तरीके से थायराइड ठीक हो सकता है, हम तो बहुत करके दिखा रहे हैं। इसके अलावा भी अगर कोई यंग है तो अगर वो थोड़ा सा अपना लाइफ स्टाइल को चेंज करे तो भी थायराइड ठीक, अगर कोई यंग है, थोड़ी एज के बाद में लाइफ स्टाइल को चेंज करने से काम नहीं चलता है, तब कुंभक करना ही पड़ेगा। Okay, there is no other question. Anybody from the participants who would like to ask their questions?
हाँ जी बोलिए। यह ठीक हो सकता है, मुझे आईबीएस भी है। आईबीएस फाइब्रोमाइल्जिया? हाँ आईबीएस और फाइब्रोमाइल्जिया। हाँ आईबीएस इरिटेबल बाउल सिंड्रोम जो होता है ना, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, फाइब्रोमाइल्जिया। फाइब्रोमाइल्जिया का मतलब क्या है कि मतलब मसल फाइबर जो है वो या तो बन नहीं पा रहे या तो वो उनकी स्ट्रेचेबिलिटी, उनका स्ट्रेच होना, काम करना, वो जो है ठीक से काम नहीं कर पा रहे। तो बॉडी वाइब्रेट मतलब पूरी बॉडी वाइब्रेट, न्यूरोलॉजिकल वीकनेस बोलते हैं। हाँ बॉडी शिवर शिवर फिजिकली नहीं होती, इंटरनली मुझे ऐसा फील होता है कि पूरा मेरा बॉडी वाइब्रेट हो रहा है, न्यूरोलॉजिक वीकनेस बोलते हैं डॉक्टर उसे। हाँ तो न्यूरोलॉजी न्यूरो रीजनरेशन करना पड़ेगा। हाँ बिल्कुल हो सकता है, हमारे पास में पैरालिसिस का लोग आते हैं ठीक हो जाते हैं, ड्रॉप फुट आता है, माइस्थीनिया ग्रेविस होता है, लॉक जॉ या साउंड के साथ में इशू होते हैं, तो न्यूरोलॉजिकल डिजीज तो ठीक हो जाते हैं। बहुत हेडेक, हेडेक भी रहता है, पेट भी खराब रहता है। देखो मैंने थोड़ा काम किया तो फिर बैक पेन। आप जरा ना ये सब ना अलग अलग चीजें नहीं है, ये सब ना अलग अलग चीजें नहीं है, जैसा मैंने बताया मल्टीपल प्रॉब्लम्स में आएंगे। मेटाबॉलिज्म तो ठीक नहीं है आपका, वो ठीक करेंगे तभी ये चीज ठीक होगी। देखो मेटाबॉलिज्म मेन कोर रूप से गारेपत्र अग्नि कहते हैं, आपके शरीर में तीन तरीके की काम होते हैं, है ना, तीन अग्नियां अगर हम कहें, गारेपत्र अग्नि, आवानी अग्नि और तीसरा दक्षिणाग्नि। दक्षिणाग्नि जो है ना वो आपके मिडिल ऑफ बॉडी जैसे कहते हैं ना, पित्त पक्ष, वो स्ट्रॉन्ग करता हार्ट को, लिवर को, स्प्लीन को, उसको स्ट्रॉन्ग करेगा। आवानी अग्नि से रिलेटेड है ऊपर की चीजें, थायराइड हो गया या फिर और ऊपर मतलब छाती से ऊपर जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है ना उसमें आवानी अग्नि को ठीक करेंगे तो ठीक हो जाएगा। तीसरा है गारेपत्र अग्नि, गारेपत्र अग्नि नाभि यानी मेटाबोलिक आपका फूड का मेटाबोलिज्म, ये अगर ठीक करेंगे तो आपके ये पाचन भी ठीक होगा, आईबीएस भी ठीक होगा, है ना। तो उसके बाद में मसल फाइबर भी बनने शुरू हो जाएंगे, न्यूरो रीजनरेशन होगा आपके शरीर में, नसें ठीक से बनना, रीजनरेट तो होती है नसें मगर रीजनरेट होने के लिए जो चाहिए वो नहीं मिलता उसको। तो अगर ये ठीक कर दें जो फंडामेंटल है वो ठीक कर देंगे तो आईबीएस ठीक हो, बहुत लोगों का आईबीएस ठीक हो जाता है ना। हमारे पास ही बहुत एग्जाम्पल है लोगों का आईबीएस में आते हैं कहते हैं अब हमारे को आराम आ गया है इसमें। तो फ्लो आईबीएस फ्लो नहीं होगा, मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं होगा, गारेपत्र अग्नि ठीक नहीं होगी, नाभि अगर आपकी ठीक नहीं होगी तो फिर आईबीएस आ जाता है, उसको ठीक कर देंगे आईबीएस ठीक हो जाएगा। ये बहुत कॉमन सी चीजें हैं, ये ठीक हो सकती है मगर क्या है कि गोली खा के नहीं हो सकती। हम लोगों को चाहिए कि गोली खा लो ठीक हो जाए, नहीं गोली खा के खराब होती है चीजें, तो गोली खा के ठीक नहीं होंगी मगर अपने शरीर पे थोड़ा काम करना पड़ेगा, है ना। एक घंटा अगर आप निकालेंगे अपने लिए और छह महीने तक अगर आपने निकाल लिया तो जिंदगी आपकी बिल्कुल संवर जाएगी, सारी बीमारियां निकल जाएंगी शरीर से, है ना। तो वो काम जरूर करना पड़ेगा अपने शरीर के ऊपर, ये एक कंडीशन है ना। दवाई से ठीक नहीं होगा, फूड खा के आईबीएस ठीक नहीं होता, अच्छा भोजन करने थोड़ा सपोर्ट मिल जाता मगर ये ठीक नहीं होगा, आपके शरीर में शक्ति नहीं बनती है भोजन अच्छा करने, मैराथन दौड़ ऐसा तो नहीं होगा, है ना। मैं ऐसा भोजन करके आपकी शक्तियां नहीं बढ़ती है तो उसको ठीक करना पड़ेगा आपको, उसको बढ़ाना पड़ेगा, वो कुंभक बढ़ा पाएगा, है ना, बैलेंसिंग करना पड़ेगा कुंभक का, ऑर्गन को रिजनरेशन चाहिए, मेटाबॉलिज्म ठीक करना पड़ेगा कुंभक कर पाएगा, तो कुंभक करेंगे तो ये सब आसानी से ठीक हो जाएगा। एनीबॉडी एल्स फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स हु वुड लाइक टू आस्क देयर क्वेश्चंस? सर गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग जी। सर मैं एक्चुअली मीटिंग में लेट हुआ, मेरे को पूरा पता नहीं है क्या हुआ क्या नहीं, लेकिन मेरे को एक ऐसा क्वेश्चन था कि मेरे मिसेस में ना हिप के अंदर, हिप के यहाँ पे बहुत पेन होते हैं और वहां से वो पेन नीचे पैर तक जाता है, तो उसके लिए कुछ है क्या अपने पास में? देखो पहले तो ये वेबिनार हम पोस्ट कर देंगे व्हाट्सएप ग्रुप में जिसका पार्ट है, इसको दोबारा देखिए क्योंकि इसी के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो हिप में अलाइनमेंट की जरूरत होती है पहली बात तो ये, दूसरी बात ये नस दबती है आपके रीढ़ की हड्डी में, ये क्यों दबती है ऐसा मैंने बताया कि व्यान शक्ति कमजोर हो जाने के कारण आपकी रीढ़ की हड्डी की स्ट्रेंथ कमजोर हो जाती है,
और लोड कहां पड़ता है, नीचे के हिस्से में, डिपेंडिंग अपॉन आपकी प्रकृति क्या है। अगर कफ प्रकृति है तो लोड कहां होगा, रीढ़ की हड्डी में ऊपर हिस्से में लोड होगा, यानी कि सर्वाइकल के इश्यू आ जाएंगे, शोल्डर का इश्यू आ जाएगा, स्टिफ जॉइंट्स हो जाएंगे इस तरीके के। पित्त का इश्यू है तो मिडिल पार्ट में होता है, और अगर वात का इश्यू है तो लोअर पार्ट में होगा, लोअर पार्ट ऑफ द स्पाइन में इश्यू आ जाएगा। इश्यू का मतलब क्या है, अगर वो आपके डिस्क जो है उनमें स्ट्रेंथ नहीं होती तो दबते हैं, तो नस दबती है, नस दबेगी तो आपके हिप में दर्द आएगा और वो पांव तक जाएगा। तो उसमें करना क्या है, ऑपरेट करने से क्या ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, कॉम्प्लिकेशन आ जाएंगी मगर गारंटी नहीं है, दूसरी जगह हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि आपने जो हिप, जो रीढ़ की हड्डी की जो जैसे कहते हैं व्यान शक्ति, यानी उसका स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ तो बनाया नहीं, वो तो कम हो गया, तो वो हम क्रिएट करते हैं, वो बनाते हैं कुंभक से ना, हमारे प्रोग्राम में हम वो स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ जिसे व्यान शक्ति कहते हैं वो बनाते हैं और अलाइनमेंट करते हैं। तीन तरीके का अलाइनमेंट करते हैं, नाभि कौड़ी नले, यानी नाभि का, नेवल का, मिडल ऑफ चेस्ट का और जांघों का। जब ये अलाइनमेंट होता है तो ये खुलेंगी, आपकी स्पाइन भी खुलेगा और ये जो दबरा है ये ठीक हो जाएगा। स्पाइन का स्ट्रेंथ बनाना पड़ेगा, रीजेनरेशन फैक्टर बढ़ाना पड़ेगा, मेटाबॉलिज्म बढ़ाना पड़ेगा शरीर का, और अलाइनमेंट करना पड़ेगा। ये तीन चीजें करेंगे तो ये ठीक हो जाएगा। एनी अदर क्वेश्चन? मैं कुछ क्वेश्चन लग रहा है, अगर आपसे बात करना हो तो हो सकती है मोबाइल से अलग से? हमारे मेंटर्स हैं, आप अपना नंबर छोड़ जाइए, कोई ना कोई मेंटर आपको अप्रोच करेगा और आपकी जो भी प्रॉब्लम है ना उसको हम डिटेल में समझेंगे, फिर आपको जवाब मिल जाएगा उसका। ओके सर, थैंक यू सर। एनी अदर क्वेश्चन? हेलो सर, हेलो हेलो हेलो, हां जी बोलिए। एक एक हां, कैन आई स्पीक नाउ? संगीता, हां मैम, मैं रेखा शर्मा बोल रही हूं। हां हां हेलो, कैन वी टेक अप संगीता मैम क्वेश्चन? यस संगीता, संगीता आई वुड लाइक टू नो कि इसमें मेरे को ये पूछना है कि इसके साथ कुंभक जो है मुझे कैसे पता लगे, लाइक आई एम 60 ईयर ओल्ड बट मुझे कैसे पता लगेगा कि कुंभक मेरे से हो जाएगा कि नहीं होगा, क्या करना पड़ता है कुंभक के लिए? कुंभक तो आप रोज ही कर रहे हैं, कुंभक के बगैर तो आप जिंदा नहीं रह सकते। आप जिंदा है तो इसका मतलब कुंभक कर रहे हैं और हो भी रहा है आपसे, केवल वो कमजोर हो गया। देखिए आप चेयर से भी उठते हैं तो थोड़ा आवाज आती है, थोड़ी सांस रोक लेते हैं, तो बिना कुंभक के तो आप चेयर से भी नहीं उठ सकते। हाथ पांव घुमाते हैं तो अलग अलग अनुपात में ब्रेथ होल्ड होता ही है आपके, तो आपसे हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा ये तो क्वेश्चन ही नहीं है, सभी कर ही रहे हैं, केवल वो पक्ष कमजोर हो गया। हमारे पास में 80 साल के लोग आते हैं कुंभक करते हैं, उनको बहुत फायदा होता है। तो थैंक यू सर, थैंक यू। एक और था कि डाइट का कुछ हमारे को इसके साथ चेंजेस लाने पड़ेंगे अपने उसमें? डाइट को लेके चेंजेस, हाँ हम थोड़ा सुझाव जरूर देते हैं, मगर बात ऐसी है कि डाइट को चेंज क्यों करना पड़ रहा है, क्योंकि आपका शरीर उसको हजम नहीं कर पा रहा। तो अगर हम शरीर की शक्ति बढ़ा दें, आपके शरीर की शक्ति बढ़ा दें, तो डाइट का बहुत ज्यादा इस पे ध्यान देने की जरूरत नहीं। हाँ इसको थोड़ा ठीक करने के लिए हम सुझाव देते हैं कि क्या चीज सही होती है क्या चीज नहीं, पर्सपेक्टिव हम देते हैं किस तरीके से इस्तेमाल करें। ओके, थैंक यू सो मच सर, थैंक यू। हेलो, यस द नेक्स्ट पर्सन कैन आस्क द क्वेश्चन? यस, हेलो, हां जी हां जी, नाम बताइए अपना। रेखा शर्मा बोल रही हूँ, 60 इयर्स से। हां मेरे हिप जॉइंट में प्रॉब्लम हो रहा है, दर्द हो रही है काफी, और डॉक्टर्स वही जो आप बता रहे थे कि हिप रिप्लेसमेंट का सजेस्ट कर रहे हैं, जो कि इससे पहले मैं 6 महीने पहले काफी एक्टिव थी, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं थी मुझे, और वो कह रहे हैं जैसे एज के साथ अर्थराइटिस स्टार्ट हुआ तो उसमें ये हो गया है डैमेज जो भी है, आई डोंट नो क्या हुआ है। अब यहां पे से है घुटनों में कम है, यहाँ पे एक सवाल है, आपको हिप रिप्लेसमेंट कराना है कि नहीं कराना? अगर नहीं कराना वो भी चलेगा, वो आपका हिप का बहुत हेल्प मिल जाएगी।
है ना, तो आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा कुछ, आपको अपने शरीर पे काम करना पड़ेगा, तो इक्विपमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी। ओके है ना, वो एक सवाल है कि आप, हाँ आपको इससे बचना है कि नहीं बचना, बचना है तो आपको कुछ करना पड़ेगा। हेलो, हाँ जी, नेक्स्ट नेक्स्ट। विपिन सर, यू कैन आस्क योर क्वेश्चन प्लीज। गुरुजी नमस्कार, मैं विपिन गुप्ता भोपाल से बोल रहा हूँ। नमस्कार जी। मुझे थायराइड की प्रॉब्लम है, कुछ कुछ मेरा पैर भी हिलता है जब मैं सोता हूँ, उस समय इनवॉलंटरी उसमें मूवमेंट्स आते हैं, थोड़ा बहुत भूलने की भी बीमारी है, थोड़ा कुछ कुछ चीजें भूल जाते हैं, ज्यादा नहीं थोड़ा बहुत, तो और गाने भी लगातार चलते रहते हैं, मुझे गानों का बहुत शौक है, तो मेरे गाने कभी भी वो दिमाग में चलते रहते हैं, तो इसमें किस टाइप का ट्रीटमेंट मुझे देना चाहिए? देखिए, आप अगर स्तन चिकित्सा भी करेंगे तो आपकी सिचुएशन ठीक होगी, आपको एक्चुअली लिवर का इशू, ठीक है ना, तो इसमें हम ऐसे प्रैक्टिसेस ऑलरेडी हैं, लेकिन लिवर और मेटाबॉलिज्म के ऊपर हम काम कर रहे हैं। थायराइड आपका, थायराइड कई लोगों को ना लिवर का इशू होता है जिसको हम समझ नहीं पाते, क्योंकि लिवर में आपका T4 T3 में कन्वर्ट होता है, लिवर फैक्टर अगर ठीक नहीं है तो फिर ऐसा देखिएगा नंबर गड़बड़ा, इसको थायराइड बोल देंगे। आपको लीवर का इशू है और आप अष्टांग चिकित्सा ज्वाइन कीजिए, आपको वो बहुत फायदा होगा, ठीक हो जाएगा। तो ये न्यूरोस्केलेटल वाला ज्वाइन करें या अलग से लीवर वाला कोई होता है कोर्स? नहीं नहीं नहीं, यही यही है, अष्टांग चिकित्सा में आप ज्वाइन कर सकते हैं। एक लास्ट क्वेश्चन मुझे एक प्रश्न पूछना है। हाँ बोलिए। हाँ, मैं ऑलरेडी कोर्स कर लिया, मेरा जॉइंट पेन, सीवियर जॉइंट पेन के लिए, मतलब सब जॉइंट धीरे धीरे इफेक्ट हुआ, फिर अभी मैंने 2 महीना से कर रही हूँ कुंभक थेरापी, लेकिन पेन में मेरा कुछ फर्क नहीं नजर आ रहा है, लेकिन मेरा बहुत फैटिक था उसमें, मेरा फैटिक टायर्डनेस वो कम हो गया बहुत, लेकिन पेन अभी तक कुछ इतना फर्क नहीं नजर आ रहा है, थोड़ा काम करने से पेन लग जाता है, एंड द जॉइंट, हाँ जॉइंट सोलन है मेरा। हाँ, अब देखिए मैंने क्या कहा, मैंने ये प्रोग्राम स्टार्ट होते ही कहा है कि कुछ समय तक आपको अपने शरीर पे काम करना होगा। हम लोगों का आइडिया जो है ना वो क्या है कि हम करते ही हमको रिलीफ मिलना चाहिए। नहीं मुझे वो नहीं, मुझे तो पता है पूरा लाइफ लॉन्ग मैं करूंगी, उसके लिए रेडी हूँ, मतलब करना ही चाहिए। आप कम से कम एक टारगेट लेके चलो 6 महीने का, जो शुरुआत में मैंने बताया 6 महीने का आप टारगेट लेके चलो, क्योंकि रीजेनरेशन मेटाबॉलिज्म ठीक होने में। दूसरी बात ये कि आप अगर अपने ग्रुप में सवाल पूछेंगे ना तो हम आपको कुछ एक्स्ट्रा सजेस्ट भी करेंगे, यहाँ पे हम कुछ एक्स्ट्रा सजेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है ना, वहां पे हम कुछ अलग से भी सजेस्ट करेंगे, जिससे पेन तो इमीडिएटली कम हो जाएगा, मगर वो ट्रीटमेंट नहीं है, पेन कम कर लेने से ट्रीटमेंट नहीं होता, तो पेन कम करने के लिए हम कुछ एक्स्ट्रा सजेस्ट कर सकते हैं आपको, अगर आप अपने ग्रुप में पूछेंगे तो, ठीक है ना, मगर ट्रीटमेंट के लिए लंबा समय सोचिए, 6 महीने का सोचिए, 6 महीने के बाद में आपकी सिचुएशन बहुत इंप्रूव हो जाए। हाँ, यही सुनना चाहती हूँ ताकि हो पाए, तो डेली बिल्कुल होगा, अभी एनर्जी ज्यादा फील होने लग गया, मेटाबॉलिज्म इंप्रूव होना शुरू हो गया, अब देखिए रीजनरेशन बढ़ेगा, रीजनरेशन होगा, बैलेंसिंग होगा, उसके बाद आप देखेंगे पेन धीरे धीरे कम करना होना शुरू हो जाएगा। 6 महीने में आप देखिए कि आपको चलने चलने वलने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, 6 महीने आप करिए, देखिए चलने वलने भी लग जाएंगे आराम से, जो पहले नहीं चल पा रहे थे, कम कर पा रहे थे, वो सब कर काम जो है वो ज्यादा करने लग जाएंगे, शरीर ज्यादा इस्तेमाल करने में मजा आएगा, तो ये टाइम लगेगा इसको, इसलिए मैंने कहा था थोड़ा एक टारगेट लेके चलिए लंबा। पेन रिलीफ करना बहुत मुश्किल नहीं है, इमीडिएटली हो जाता है, हम कुछ चीजें सजेस्ट कर देते हैं जिससे पेन कम हो जाता है, मगर वो ट्रीटमेंट नहीं है, वो एक्चुअल इलाज नहीं है ना, वो सजेस्ट कर देंगे, वो अपने ग्रुप में आप पूछिए, सजेस्ट कर देंगे अलग से पेन रिलीफ करने का, हम एक प्रोग्राम भी करते हैं पेन रिलीफ करने के लिए, क्या सपोर्टिव चीज ले सकते हैं और क्या कर सकते हैं, पेन रिलीफ प्रोग्राम स्पेशल करते हैं, 3-3 घंटे का सेमिनार करते हैं जिसमें कि इमीडिएटली पेन कैसे रिलीव किया जाए, मगर वो
ट्रीटमेंट नहीं है, सपोर्ट है। हाँ है ना, वो आप देख लीजिए, आपको बता देंगे। अगर आपने कोई भी जो अष्टांग चिकित्सा करता है उनके लिए ये ओपन होता, सबके लिए हम ओपन नहीं करते ये पेन रिलीफ वाला, जो जिसने भी अष्टांग चिकित्सा किया उसके लिए हम ये प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने के लिए ओपन करते हैं, जिसमें कि इमरजेंसी मैनेजमेंट जैसा हो जाता है कि एकदम से पेन रिलीफ कैसे करते हैं। ओके ओके, तो इसी के साथ विल एंड दिस वेबिनार। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आभार, आप आए और वेबिनार अटेंड किया। थैंक यू सो मच सर इतना टाइम देने के लिए। मैंने पूरा कोशिश किया आपको थोड़ा आपको समझाने का, आपको आपकी बुद्धि में कुछ समझ में आए ऐसा कोशिश किया मैंने। आगे के जीवन के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं आप लोगों को। थैंक यू सो मच स्वामी जी, गुड नाइट एंड हैप्पी न्यू ईयर इन एडवांस टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स। Stay well and stay healthy. Thank you so much. Good night. Happy New Year to you all.